ସେ ଯୋଉ ଚେଞ୍ଜ ଗୁଡା ଚେଞ୍ଜ ଗୁଡା ହିଁ ମଡର୍ଣ୍ଣିଟି ଓକେ। ଆଉ ସେଇ ମଡର୍ଣ୍ଣ ମଡର୍ଣ୍ଣିଟିର ଯୋଉ ପଲିଟିକାଲ ଫିଚର ଗୁଡା ଓକେ, ସେଇ ପଲିଟିକାଲ ଫିଚରଟା ହେଲା ନେସନ ଷ୍ଟେଟ୍ ସିଷ୍ଟମ। ଓରିଜିନ୍ ଅଫ୍ ମଡର୍ଣ୍ଣ ପଲିଟିକ୍ସର କାଲି ଆମେ ସେଇ କଥାଟା କହୁଥିଲେ, ନେସନ ଷ୍ଟେଟ୍ ସିଷ୍ଟମ ଓକେ, ନେସନ ଷ୍ଟେଟ୍ ସିଷ୍ଟମ ବା ୟୁରୋପିଆନ ଷ୍ଟେଟ୍ ସିଷ୍ଟମ କହିବା। ୟା ପୂର୍ବରୁ କୌଣସି ସେମିତି ଷ୍ଟେଟ୍ ବୋଲି ୟୁରୋପରେ କନସେପ୍ଟ ନଥିଲା। ଆଫ୍ଟର ଯଦି କହିବା ରୋମାନ ଏମ୍ପାୟାର ଓକେ, ରୋମାନ ଏମ୍ପାୟାର ତ କମ୍ପ୍ଲିଟ ସେଟା ଗୋଟେ ଏମ୍ପାୟାର ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଯଦି କହିବା ଆମର ଯେମିତି ମାନେ ଇଣ୍ଡିଆରେ ଯଦି କହିବା ଆମର ଓଡ଼ିଶା କୁହନ୍ତୁ କିମ୍ବା ଅଦର୍ସ ଯେମିତି ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଷ୍ଟେଟ୍ ଓକେ, ସେଇଟା ଥ୍ରୁ ଆଉଟ୍ ହିଷ୍ଟ୍ରିରେ ଆମେ ସେଇ କଥାଟା ଦେଖିବାକୁ ପାଆନ୍ତି। ଆପଣ ସେଇ ଷ୍ଟେଟ୍ ଗୁଡା ହିଁ ମାନେ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ ଏକ୍ଜିଷ୍ଟାନ୍ସ କରୁଛି କରୁଥିଲା ବହୁତ ଆଗରୁ, କିନ୍ତୁ ୟୁରୋପରେ ସେଇ ଜିନିଷଟା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିନଥିଲା ଓକେ। ୟୁରୋପରେ ଏଇ ସମୟରେ ଡେଭଲପ ହେଲା ଯୋଉଟାକୁ ପଲିଟିକ୍ସ ର ମଡର୍ଣ୍ଣ ଫିଚର କୁହାଯାଏ, ନେସନ ଷ୍ଟେଟ୍ ସିଷ୍ଟମ ଓକେ। ଆଚ୍ଛା, ନେସନ ଷ୍ଟେଟ୍ ଷ୍ଟେଟ୍ ସିଷ୍ଟମ ମାନେ ମୁଁ କାଲି କହୁଥିଲି ଆଉ ଥରେ ରିପିଟ କରିଦଉଛି ଜଷ୍ଟ, ମାନେ ଯଦି କହିବା ଯୋଉ ଷ୍ଟେଟ୍ ଗୁଡା ଆଜ୍ ଏ ଏଣ୍ଟିଟି ଯୋଉ ଆସିଲା ସେଟା ଗୋଟେ ଜିଓଗ୍ରାଫିକାଲ ଟେରିଟୋରି ରହିବ ଓକେ। ଷ୍ଟେଟ୍ ଗୁଡା ଜିଓଗ୍ରାଫିକାଲ ଟେରିଟୋରି ଗୋଟେ, ପପୁଲେସନ ଆଉ ସୋଭରେନ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଓକେ, ଏଇ ଫିଚର ଗୁଡାକୁ ନେଇକି ଷ୍ଟେଟ୍ ହେଇଥିଲା। ଯାହା ବି ହଉ 30 ଇୟର ୱାର୍ ସେଥିପାଇଁ ହେଲ୍ପ କରିଥିଲା। ଆଉ ଷ୍ଟେଟ୍ ଗୁଡା ଯୋଉ ସବୁ ହେଇଥିଲା ଆଇଦର ମୋନାର୍କି ହେଇଥିଲା ନହେଲେ ରିପବ୍ଲିକ ହେଇଥିଲା, ସିଏ ଯାହା ବି ଏତିକି ହେଲା ଷ୍ଟେଟ୍ ସିଷ୍ଟମର। ନେକ୍ସଟ ଦେଖିଲେ ଏଇଟା ତ ହେଲା ଗୋଟେ ଫିଚର। ନେକ୍ସଟ ମଡର୍ଣ୍ଣିଟି ଆଡ଼କୁ ଆଉ ଯୋଉ ୱେଭଟା ଗୋଟେ ନେଲା ସେଇଟା ହେଲା ଆମେରିକାନ ୱାର୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ। ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ କାଲି ଆମେ ଏଇଟାକୁ ମୁଁ କାଲି ଇନ୍ ଡିଟେଲ୍ସ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଇଥିଲି ଭିଡିଓ, ଯଦି ଦେଖିନାହାନ୍ତି ଦେଖିଦେବେ ସେଇ ଜିନିଷରେ କ'ଣ ଅଛି। ଆମର ଏକ୍ସାମ୍ ପାଇଁ ଯେତିକି ଦରକାର ପ୍ରାୟ ସବୁଗୁଡ଼ା ମୁଁ ପଏଣ୍ଟ ୱାଇଜ୍ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହିଦେଇଥିଲି କାଲି, ଆମେରିକାନ ୱାର୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ଓକେ। ହଁ, ଆମେରିକାନ ୱାର୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ବହୁତ ଗୁଡ଼ାଏ ଫିଚର୍ସ ଆମକୁ ଦେଲା ମଡର୍ଣ୍ଣ ୱାର୍ଲଡ ଆଡ଼କୁ ଯିବା ପାଇଁ, ଯୋଉ ଫିଚର୍ସ ଗୁଡ଼ା ଜରୁରୀ ସେଗୁଡ଼ା ସବୁ ଦେଲା ବହୁତ ଗୁଡ଼ାଏ ଫିଚର୍ସ ଓକେ। ଯଦି କହିବା ମାନେ ଇକ୍ୱାଲିଟି ଅଫ୍ ହ୍ୟୁମାନ ବିଙ୍ଗସ, ଡେମୋକ୍ରେସି, ତାପରେ ହେଲା ରିଲିଜିୟସ ଫ୍ରିଡମ ବା ଯଦି କହିବା ସିକ୍ୟୁଲାରିଜିମ ହେଲା, ତାପରେ କ୍ୟାପିଟାଲିଷ୍ଟ ଇକୋନୋମିକୁ ବଢ଼ାବା ବଢ଼ାବା ଦେଲା ସେଟା ଓକେ। ତାପରେ ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ଇନଫ୍ଲୁଏନ୍ସ ଫ୍ରେଞ୍ଚ ରିଭଲ୍ୟୁସନ, ଯୋଉଥିରେ ଆମେ ଲିବର୍ଟି ଇକ୍ୱାଲିଟି ଫ୍ରାଟର୍ନିଟି ପାଆନ୍ତେ ଫ୍ରେଞ୍ଚ ରିଭଲ୍ୟୁସନ। ଫ୍ରେଞ୍ଚ ରିଭଲ୍ୟୁସନ ବି ହେଲା ଆମେରିକାନ ୱାର୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ଯୋଗୁଁ, ଯଦି ଆମେରିକାନ ୱାର୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ହେଇନଥାନ୍ତା ଫ୍ରେଞ୍ଚ ରିଭଲ୍ୟୁସନ ବି ହେଇନଥାନ୍ତା ଓକେ। ଏଇ ସବୁ ଯୋଉ ଗୁଡା ନୂଆ ଚେଞ୍ଜେସ ଆଣିଲା ବହୁତ ଥ୍ରୁ ଆଉଟ୍ ୱାର୍ଲଡ ପଲିଟିକ୍ସ କୁ ଏଗୁଡା ଆଫେକ୍ଟ କଲା ଓକେ। ଆଚ୍ଛା, ଖାଲି ସେଇଆ ନୁହଁ, ଇଏ ତ ହେଲା ଗୋଟେ ୱେବ, ଏଇ ଜିନିଷଟା ତ ହେଲା ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ମାନେ ଯଦି କହିବା ମେଡିଭାଲ ଟୁ ମଡର୍ଣ୍ଣ ହେବା ପାଇଁ ନେସନ ଷ୍ଟେଟ୍ ହେଇଗଲା ଆଉ ମଡର୍ଣ୍ଣ ୱାର୍ଲଡ କୁ ପଶିଗଲା। ମଡର୍ଣ୍ଣ ୱାର୍ଲଡ କୁ ଯୋଉ ନୂଆ ଆଉ ମାନେ ନେସନ ଷ୍ଟେଟ୍ ସିଷ୍ଟମ କିଛି ନୂଆ ଫିଚର୍ସ ଦେଲା, ସେ ଫିଚର ଗୁଡାକୁ ଲେଖି ଦଉଛି ଓକେ। ଯୋଉ ଫିଚର ଗୁଡା ଦେଲା ଇଏ ହେଲା ଜିଓଗ୍ରାଫିକାଲ ଟେରିଟୋରି, ଜିଓଗ୍ରାଫିକାଲ ଟେରିଟୋରି। ୟା ପୂର୍ବରୁ ଜିଓଗ୍ରାଫିକାଲ ଟେରିଟୋରି ନଥିଲା, ଏମ୍ପାୟାର ହିସାବରେ ସେଟା ହଉଥିଲା ଓକେ। ଆଉ କଣ ଦେଲା, ପପୁଲେସନ ବା ସିଟିଜେନସିପ, ସିଟିଜେନସିପ କନସେପ୍ଟ ଓକେ। ଯେତେବେଳେ ଷ୍ଟେଟ ହବ ଷ୍ଟେଟର ସିଟିଜେନ ରହିବେ ନା। ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ସୋଭରିନ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ, ସୋଭରିନ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ। ୟା ପୂର୍ବରୁ ଆମେ ଦେଖିଥିଲେ କି ସେୟା ଫ୍ୟୁଡାଲ ଲର୍ଡ ସବୁ ଥିଲେ ଓକେ, ଲର୍ଡ ଥିଲେ, ବାରନ ଥିଲେ, ନାଇଟ ଥିଲେ, ଆମେ ବହୁତ ଗୁଡ଼ାଏ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଦେଖିଲେ। ଆଉ ସେମାନଙ୍କର ମାନେ କଣ, ତାଙ୍କର ସଭରେନିଟି କାହା ଉପରେ ଥିଲା, କାହାରି ଉପରେ ନଥିଲା। କିନ୍ତୁ ଏବେ କିଂ ମାନେ ବା ପାୱାରଫୁଲ ମୋନାର୍କି ମାନେ ସବୁ ଆସିଲେ, ଯୋଉମାନେ ସବୁ ଏଇ ଫିଚର ଗୁଡା ଦେଲେ ଓକେ। ମଡର୍ଣ୍ଣ ୱାର୍ଲଡର ବର୍ତ୍ତମାନ ପାଇଁ ଯୋଉ ଗୁଡା ଜରୁରୀ ସେଗୁଡା ନେସନ ଷ୍ଟେଟ୍ ସିଷ୍ଟମ ବା ୟୁରୋପିଆନ ଷ୍ଟେଟ୍ ସିଷ୍ଟମ, ଏଇ ଜିନିଷ ଗୁଡା ଦେଲା। ଆମେରିକାନ ୱାର୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ଯୋଉ ଗୁଡା ଦେଲା ସେଇଟା ହେଲା ଯଦି କହିବା ଡେମୋକ୍ରେସି ଓକେ, ଡେମୋକ୍ରେସି ହେଲା, ରିଲିଜିୟସ ଫ୍ରିଡମ ହେଲା, ଫ୍ରିଡମ ଅଫ୍ ରିଲିଜିୟନ ଦେଲା, ଆଉ କଣ ଦେଲା, ଆଉ କଣ କଣ କହିଲି, ତାପରେ ହେଲା ଓକେ କଣ ସେଟା କ୍ୟାପିଟାଲିଷ୍ଟ ଇକୋନୋମି, କ୍ୟାପିଟାଲିଷ୍ଟ ଇକୋନୋମି ହେଲା, ଫ୍ରେଞ୍ଚ ରିଭଲ୍ୟୁସନ ଓକେ, ଏଇ ଜିନିଷ ଗୁଡା ଦେଲା ଠିକ ଅଛି। ଆମେରିକାନ ରିଭଲ୍ୟୁସନ ରୁ ଆମେ ଏଇ ଜିନିଷ ଗୁଡା ଶିଖିଲେ। ଆଚ୍ଛା, ୟା ନେକ୍ସଟ ଫେଜ୍ ଟୁୱାର୍ଡସ ମଡର୍ଣ୍ଣିଟି ଓକେ, ମଡର୍ଣ୍ଣ ପଲିଟିକ୍ସ ନା, ମଡର୍ଣ୍ଣ ପଲିଟିକ୍ସ ପାଇଁ ଆଉ କଣ କଣ ଫିଚର କୋଉ ଜାଗାରୁ ଆସିଲା ଦେଖିବା। ଏବେ ନେକ୍ସଟ ଜିନିଷ ଗୋଟେ ଆସିଲା, ସେଇଟା ହେଲା କନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନ ଅଫ ଆମେରିକା। ୟା ପରେ ଆମର ସିଲାବସରେ ଅଛି, ଆମେ ସିଲାବସ ୱାଇଜ ହିଁ ପଢୁଛନ୍ତି ଓକେ, ଆମେରିକାନ ରିଭଲ୍ୟୁସନ ଆଣ୍ଡ ଦ କନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନ ସିଲାବସରେ ଲେଖା ହେଇଛି, ଆମେରିକାନ କନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନ,
ଆମେରିକାନ କନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନ, ଆମେରିକାନ କନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନ ବହୁତ ଗୁଡ଼ାଏ ଜିନିଷ ଦେଲା ଆମର ଯଦି କହିବା ମଡର୍ଣ୍ଣ ୱାର୍ଲ୍ଡକୁ ଅର୍ ମଡର୍ଣ୍ଣ ପଲିଟିକ୍ସକୁ ବହୁତ ଗୁଡ଼ାଏ ଜିନିଷ ଦେଲା। ଆମେ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟଟା କାହାଣୀ ହିସାବରେ ଶୁଣନ୍ତୁ, ବହିରୁ ପଢ଼ିବେ ଇନ୍ ଡିଟେଲ୍ସ। ଓକେ, ଯେତେବେଳେ ଆମେରିକାନ ରିଭଲ୍ୟୁସନ୍ ହଉଥିଲା, ଓକେ, ଆମେରିକାନ କନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନ ଦୁଇଟା ଫେଜ୍ରେ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହେଲା, ଦୁଇଟା ଫେଜ୍, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଫେଜ୍, ଓକେ, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ସେକେଣ୍ଡ ଫେଜ୍। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଫେଜ୍ ଯଦି କହିବା ଆମେ, ଇୟାର ଟାଇମ୍ ପିରିୟଡ୍ ହେଲା 1781, ଓକେ, ସେକେଣ୍ଡ ହେଲା 1787। ଆଉ ଏଇଟା ଯୋଉ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଫେଜ୍ଟା, ଏଇଟା ଆମେରିକାନ ରିଭଲ୍ୟୁସନ୍ ପିରିୟଡ୍ ଭିତରେ, ଓକେ, ଆମେରିକାନ ରିଭଲ୍ୟୁସନ୍ର ପିରିୟଡ୍ ଭିତରେ ହିଁ ଏଇଟା ହେଇଥିଲା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଫେଜ୍। ଏଇଟା କୋଉଟା ହେଇଥିଲା ଆମର କୁହାଯାଏ, ଏଇଟାକୁ କୁହାଯାଏ ଆର୍ଟିକିଲ୍ ଅଫ୍ କନଫେଡେରେସନ୍ କୁହାଯାଏ, ଓକେ, ଆର୍ଟିକିଲ୍ ଅଫ୍ କନଫେଡେରେସନ୍ କୁହାଯାଏ ଏଇ ଯୋଉ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଫେଜ୍ଟା, ଓକେ, ବହିରେ ଅଛି, ଓକେ, ଆର୍ଟିକିଲ୍ ଅଫ୍ କନଫେଡେରେସନ୍, କନଫେଡେରେସନ୍। ଏଇଥିରେ କଣ ଡିସାଇଡ୍ ହେଲା ଯେ ସେଇ ସମୟର ସବୁ ଷ୍ଟେଟ୍ ଗୁଡା ଫାଇଟିଂ କରୁଥିଲେ, ଯୁଦ୍ଧ ଚାଲିଥିଲା, ଓକେ, ଏମାନେ କଣ କଲେ ସେଇ ସବୁ ଯୋଉ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ କଲୋନୀ ଗୁଡା, ଓକେ, ଷ୍ଟେଟ୍ ତ କହିବାନି, ହଁ ଷ୍ଟେଟ୍ କହିପାରିବା, ସେ କଲୋନୀ ଗୁଡାକୁ ସେମାନେ କଣ କଲେ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ ସଭରେନ୍ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ କଣ୍ଟ୍ରି ଭାବରେ ଏକାଠି ସେମାନେ ଏକାଠି ହେଇଥିଲେ, ଓକେ, ସମସ୍ତେ, ଆପଣ କାଲିଫର୍ଣ୍ଣିଆ କହିପାରନ୍ତି, ଆପଣ ଓକେ ନ୍ୟୁୟର୍କ କହିପାରନ୍ତି, ଡିଫରେଣ୍ଟ ବହୁତ ଗୁଡା ଯୋଉ ଆମର ଷ୍ଟେଟ୍ ଗୁଡା ସବୁ ଅଛି, ଓକେ, ଯୋଉ ଷ୍ଟେଟ୍ ଗୁଡା ଅଛି ସମସ୍ତେ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ କଣ୍ଟ୍ରି ଭାବରେ ଏକାଠି ଏକାଠି ହେଇଥିଲେ ଯୋଉ ଆମର କଣ ଆର୍ଟିକିଲ୍ ଅଫ୍ କନଫେଡେରେସନରେ, ଓକେ। ଆଚ୍ଛା, ଏଇଠି ଏକାଠି ହେଇକି ସେମାନେ କଣ ଡିସାଇଡ୍ କଲେ, ଯେହେତୁ ସେତେବେଳେ ୱାର୍ ଚାଲିଥିଲା, ଏମାନେ ନା ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ କଥା ସେତେବେଳେ ଉଠିଥିଲା, ନା ୟୁନିଫାଇଡ୍ ଜୁଡିସିଆଲ ବ୍ରାଞ୍ଚ କଥା ଉଠିଥିଲା, କିଛି ନାହିଁ, ଓକେ। କେବଳ ଯଦି କହିବା ସେଇ ସମୟର ନ୍ୟାସନାଲ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ କହିଲେ ଏ ସିଙ୍ଗିଲ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଚର ଥିଲା, ଓକେ, ଫାର୍ଷ୍ଟ କଥା କହୁଛି, ଫାର୍ଷ୍ଟ ପେଜ୍ରେ ଗୋଟେ ସିଙ୍ଗିଲ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଚର ହିଁ ଥିଲା, ଆଉ କିଛି ନଥିଲା, ନା ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ କିଏ ଥିଲେ, ନା ଜୁଡିସିଆଲ ବ୍ରାଞ୍ଚ ଥିଲା, ନା ଆଉ କିଛି ଥିଲା, କିଛି ନାହିଁ, ଓକେ। ଆଉ ଏଇ ଯୋଉ କନଫେଡେରେସନଟା, ଆର୍ଟିକିଲ୍ ଅଫ୍ କନଫେଡେରେସନ, ଯୋଉ ଲେଜିସ୍ଲେଚର ଯାହାକୁ କଂଗ୍ରେସ ବୋଲି କୁହାଯାଉଥିଲା, ତାକୁ ଏଇ ଜିନିଷଟା ପାୱାର ଦେଲା ଯେ କଂଗ୍ରେସ ଫରେନ୍ ଆଫେୟାର୍ସ, କଣ୍ଡକ୍ଟ ୱାର୍, ଆଉ ରେଗୁଲେଟ୍ କରେନ୍ସି, ଏଇ ତିନିଟା ଫଙ୍କସନ୍ କରିପାରିବ। କଣ କଣ କରିବ, କଣ ପାଇଁ ନା ସବୁ ଷ୍ଟେଟ୍ ଗୁଡା ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ନା, ଏମାନେ ୱାର୍ କଣ୍ଡକ୍ଟ କରିପାରିବେ, କରେନ୍ସି ରେଗୁଲେଟ୍ କରିପାରିବେ, ଆଉ ଫରେନ୍ ଆଫେୟାର୍ସ କୁ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରିପାରିବେ। ଏଇ ଆର୍ଟିକିଲ୍ ଅଫ୍ କନଫେଡେରେସନ କଂଗ୍ରେସକୁ ଏଇ ପାୱାର ଦେଇଥିଲା, ଓକେ। ତାପରେ କଣ ହେଲା, ନେକ୍ସଟ ପେଜ୍ରେ ଦେଇଥିଲା ଆମେରିକାନ ୱାର୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ସରିଗଲା, ଦେଶ ସ୍ୱାଧୀନ ହେଇଗଲା, ଓକେ, ଯଦି କହିବା ୱାର୍ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ହେଇଗଲା। ତାପରେ କଣ ହେଲା 1787ରେ, ଓକେ, 1787ରେ କଣ ହେଲା, ଫିଲାଡେଲଫିଆରେ ଗୋଟେ ମିଟିଂ ହେଲା ଯୋଉଥିରେ କି ନୂଆ କନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନ କେମିତି କଣ ହବ, ଯୋଉଟାକୁ କନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନାଲ କନଭେନସନ ବୋଲି କୁହାଯାଏ, ଓକେ, 1787ରେ କନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନାଲ କନଭେନସନ, ଆମର ଯେମିତି କନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନାଲ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ଥିଲା, ଏଇଠି କନଭେନସନ କୁହାଗଲା, ଓକେ, କନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନାଲ କନଭେନସନ ଗୋଟେ ହେଲା 1787ରେ, ତା ଡେଟ୍ ହେଲା May 25 1787ରେ, ଓକେ, ଆଉ ଏଇଟା ହେଇଥିଲା ଫିଲାଡେଲଫିଆରେ, ଓକେ। ଏଇଥିରେ ଟୋଟାଲ ଇନ୍ ଟୋଟାଲ 55 ଡେଲିଗେଟ୍ସ ଥିଲେ, ଆଉ ଏ ଯୋଉ 55 ଡେଲିଗେଟ୍ସ ଗୁଡା ସେମାନେ ଯୋଉ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ 55 ଷ୍ଟେଟ୍ସ ଥିଲେ ସେମାନଙ୍କୁ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରୁଥିଲେ, ଓକେ। ଆଉ ଏଇଥିରେ ଦୁଇଟା ଇସ୍ୟୁ ବିଷୟରେ ଡିସ୍କସନ ହେଲା, ଓକେ, କଣ ଗୋଟେ ଇସ୍ୟୁ, ଗୋଟେ ଇସ୍ୟୁ ହେଲା ଷ୍ଟେଟ୍ ମାନଙ୍କର ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ ନ୍ୟାସନାଲ ଲେଜିସ୍ଲେଚରରେ କେମିତି ହବ, ୟା ଉପରେ ଡିସ୍କସନ ହେଲା, ଓକେ। ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା, ଆଉ ଗୋଟେ ସେକେଣ୍ଡ ଇସ୍ୟୁ ଥିଲା ଯେ ସ୍ଲେଭେରି ଉପରେ କଣ କରାଯିବ, ଓକେ, ଏଇ ଦୁଇଟା ହିଁ ମୋଷ୍ଟ କଣ୍ଟେନ୍ସିୟସ ଇସ୍ୟୁ ଥିଲା, ବାକି ସବୁ ଗୁଡା ପାଇଁ କୌଣସି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ନଥିଲା, ସେଗୁଡା ଇଜିଲି ସବୁ ପାସ୍ ହେଇଗଲା, କିନ୍ତୁ ଏଇ ଯୋଉ ଦୁଇଟା ଇସ୍ୟୁ, ଗୋଟେ ହେଲା ଷ୍ଟେଟ୍ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ ଇନ୍ ଦ ନ୍ୟାସନାଲ ଲେଜିସ୍ଲେଚର, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ସ୍ଲେଭେରି ଇସ୍ୟୁ, ଏଇ ଦୁଇଟାକୁ ନେଇକି କନଫ୍ଲିକ୍ଟ ହେଇଥିଲା। ଆଉ ତାର ଲାଷ୍ଟରେ ଗୋଟେ କମ୍ପ୍ରମାଇଜ୍ ହେଲା ଯେ ଗୋଟେ ବାଇକାମେରାଲ ଲେଜିସ୍ଲେଚର ହବ, ଓକେ, ବାଇକାମେରାଲ ଗୋଟେ ହବ, ଗୋଟେ ହେଲା ହାଉସ୍ ଅଫ୍ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟେଟିଭ, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ସିନେଟ, ଓକେ, ଅପର ହାଉସ୍ ହେଲା ସିନେଟ, ଲୋୟର ହାଉସ୍ ହେଲା ହାଉସ୍ ଅଫ୍ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟେଟିଭ, ଓକେ। ଆଚ୍ଛା, ଏଇ ଯୋଉ ହାଉସ୍ ଅଫ୍ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟେଟିଭ ର ମେମ୍ବର ଯୋଉମାନେ ହେବେ ଥ୍ରୁ ଆଉଟ୍ କଣ୍ଟ୍ରିରୁ ଆସିବେ, ଆଉ ଷ୍ଟେଟ୍ ମାନଙ୍କର ପପୁଲେସନ ହିସାବରେ, ଓକେ, ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ ହବ, ମାନେ ଯାହାର ଯେତିକି ପପୁଲେସନ ସେଇ ହିସାବରେ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ ବି ସେଇଆ ହବ, ଏଇ କଥାଟା ହେଲା, ଓକେ। କିନ୍ତୁ ସିନେଟ୍ ରେ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ କେମିତି ହବ, ସବୁ ଷ୍ଟେଟ୍ ମାନଙ୍କୁ ଇକ୍ୱାଲ ଫୁଟିଂ ଦିଆହେଲା,
ओके आमर जेमिति राज्यसभा रे कोन हिचे राज्यसभा रे आमर प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन अछि पॉपुलेशन वाइज अछि जे पॉपुलेशन हिसाब रे एति कि मेंबर रहिबे आमर ओडिसा रे के जण छथि राज्यसभा मेंबर के कहि परिबे फास्ट रे कोन तो केते जण मेंबर राज्यसभा 10 जण 10 जण छथि ओके अच्छा तो एक्जैक्टली सेम किंतु अमेरिका रे सेटा हला नै तांकर को हला जे जेहेतु सिनेट रे सब स्टेट रो इक्वल मेंबर रहिबे ओके सीए पॉपुलर जत्ते छोटो स्टेट हे तो बा जत्ते बड़ो स्टेट हे तो इक्वल मेंबर रहिबे बा इक्वल रिप्रेजेंटेशन रहिबे ई कथाटा हला आउ कोन हला बाय जो अमर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेशन रे सब स्टेट गुडा को प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन दिया गला अकॉर्डिंग टू पॉपुलेशन ओके माने फर्स्ट प्रॉब्लम सॉल्व हे गला जोटा फर्स्ट इशू थिला रिप्रेजेंटेशन ऑफ स्टेट सेकंड इशू हला स्लेवरी इशू ओके स्लेवरी कथा बस स्लेव सेतेबेले स्लेव कोन होतला मु काली कहितली क्लास रे जे अमेरिका जो कंट्रीडा ओके अमेरिका यार बीटा ब्लॉक रे डिवाइड छि ओके गोटे हला नॉर्थ सॉरी एति की पर जतो ये हला नॉर्थ नॉर्थ आ गोटे हला साउथ नॉर्दर्न ब्लॉक रे जो माने रहिले बा नॉर्दर्न अमेरिका रे जो रहिले ए माने प्राय तो बिजनेसमैन थिले ओके ए माने बिजनेसमैन थिले इंडस्ट्रियलिस्ट आल्सो थिले ओके किंतु जदि हमें कहबा साउथ रे जदि हमें देखिवा ओके एटी सब प्लांटर माने थिले एग्रीकल्चर ऊपर थिले ओके आ जो माने बिजनेस आ इति मई जो नॉर्थ रो जो बिजनेसमैन माने थिले ए माने स्लेवरी को बहुत आगरु ए माने माने बैन कोला टाइप कर देथिले किंतु साउथ रे जेहेतु एग्रीकल्चर ऊपर डिपेंडेंट प्लांटेशन ऊपर प्लांटेशन पई अधिका लोक दरकार काम करिया पई सेति पई ए माने स्लेवरी टा रोहु एई कथाटा से माने चाहुतिले ओके ए माने सेई कथाटा चाहुतिले किंतु याकु भी माने सॉल्व करि दिया हला जे माने फेज वाइज ताकु बयान करबा कथा हला जाहा भी ताकु प्रॉब्लम टा सॉल्व कर देले ओके यूनियन रे सेटा सॉल्व कर देले स्लेव्स वुड बी काउंटेड एज 3/5 ऑफ ए पर्सन गोटे हला जे से माने भी रहिबे ताकर भी वोटिंग पावर रहिबो किंतु माने जदि कहबा 3/5 ऑफ ए पर्सन गोटे पर्सन रो वोटिंग राइट जदि 1 करा जाय 1 रो 3/5 वोटिंग राइट रहबो गोटे स्लेव रो परे सक्सेसिव स्टेज रे अब्राहम लिंकन करो जदि कहबा तांकर कंट्रीब्यूशन रे स्लेवरी को कंप्लीटली माने जदि कहबा बैन कर दिया हेतला ओके अच्छा तो ए दीटा इशू को सॉल्व हे गला तांकर इन टोटल जदि कहबा न्यू कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अमेरिका रे एग्जाम रे आसे ओके कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अमेरिका कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अमेरिका अमेरिका रे इन टोटल 7 आर्टिकल्स रहिला ओके 7 आर्टिकल्स भितरु फर्स्ट 3 आर्टिकल्स रे जो कथाटा अछि सेटा हला सेपरेशन ऑफ पावर ओके आउ जदि कहबा आउ फेडरल गवर्नमेंट ओके फर्स्ट हला तो सेपरेशन ऑफ पावर सेकंड हला फेडरल गवर्नमेंट डिवाइडेड इनटू 3 ब्रांचेस गोटे हला लेजिस्लेचर आउ सेटा लेजिस्लेचर ता बाइकैमरल रहइबो तापर एग्जीक्यूटिव एग्जीक्यूटिव रे प्रेसिडेंट रहिबे तापर जुडिशियरी ओके सुप्रीम कोर्ट एंड अदर फेडरल कोर्ट्स रहइबो माने फर्स्ट 3टा आर्टिकल रे हमर फर्स्ट कथा जदि कहला लेजिस्लेचर तापर एग्जीक्यूटिव और जुडिशियरी कथा कहला ओके ये हला फर्स्ट 3टा आर्टिकल तापर फोर्थ आर्टिकल और सिक्स्थ आर्टिकल रे डॉक्ट्रिन ऑफ जदि कहबा हमर फेडरलिज्म अछि माने ता माने कोन फोर्थ रे लिखा है जे बिटवीन स्टेट एंड अदर ओके माने स्टेट गोटे स्टेट रो आउट स्टेट सहित रिलेशनशिप कोन होबो इंटर स्टेट रिलेशनशिप आ 6th आर्टिकल रे अछि जे गोटे स्टेट रो सेंटर सहित कोन रिलेशनशिप होबो ओके आ 5th आर्टिकल रहिला अमर प्रोसीजर ऑफ अमेंडमेंट अमेंडमेंट प्रोसीजर कथा 5th रे रहिला आ 7th आर्टिकल हला कॉन्स्टिट्यूशन को रेटिफाई करिवार मेथोडोलॉजी टा रहिला एमदि भाबरे 7टा आर्टिकल थिला जदि कहबा अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन रे 7 आर्टिकल थिला आ এই আর্টিকল গুড়া মানে বহুত গুড়া রাইটস বি দিয়া হৈছিলা ওকে ফান্ডামেন্টাল রাইটস যেমতি ফ্রিডম অফ স্পিচ হিলা বিল অফ রাইট কোয়া যায় যোটা ওকে তারপরে ফ্রিডম অফ প্রেস এন্ড রিলিজিয়ন রাইট টু গেট জাস্টিস অ্যাকর্ডিং টু দ্য ল এই টাইপ অফ ফান্ডামেন্টাল রাইটস বি দিয়া হৈছিলা হ কনস্টিটিউশন তো এতে কি আর্টিকল র রইলা জাস্ট টিকে
अच्छा कौन थिला सेटा हाँ आमे कौन कहते हैं हाँ कॉन्स्टिट्यूशन रे सेवेन आर्टिकल सहित ए लार्ज बॉडी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ ओके आ कॉन्स्टिट्यूशन तो तांगर सेति की छोटो किंतु जो लॉ गुडा से गुडा आमर कौन है इंडिया रे सब गुडा को गोटे जगह रे प्लेस कर दिया है ताकर से गुडा सब अलग अलग अछि ओके ए गुडा सब करा हैला दिस इज ऑल अबाउट कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशन एंड कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट ऑफ अमेरिका ए दीटा मोस्ट इंपोर्टेंट आ ए ए जो अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन दा ये बहुत गुडा फीचर्स देला हमर बॉर्डर नीति को ओके जेमिति फेडरलिज्म हैला ओके फेडरलिज्म कोंतु किबा आपनकर फंडामेंटल राइट्स कोंतु ई गुडा सब सेपरेशन ऑफ जदी कहबा एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर और जुडिशियरी ई गुडा सेपरेशन हैला ई गुडा सब रहिला हमर एथिरे ओके ई गुडा सब एई फीचर गुडा सब आसिला हम पाको फ्रॉम द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अमेरिका ओके अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन रो ही आसिला सेति पई मोस्ट इंपोर्टेंट हैला पढिवार हमर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अमेरिका ओके अच्छा नेक्स्ट इन लाइन जदि कहिबा हमर सिलेबस रे जहा अछि नेक्स्ट हला फ्रेंच रिवॉल्यूशन ओके फ्रेंच रिवॉल्यूशन तापरे नेक्स्ट हला अमेरिकन सिविल वॉर ओके अमेरिकन सिविल वॉर तापरे हला इंग्लिश रिवॉल्यूशन इंग्लिश रिवॉल्यूशन माने ब्रिटिश ब्रिटेन रे जो डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स हला तांकर जो पार्लियामेंट हला रिफॉर्म जो हला से गुडा सब ओके एतकी जिंस अछि ई सब गुडा रु ना किछि किछि मॉडर्निटी रो फीचर्स हम पक्को आसी याकु एई कॉन्टेक्स्ट रे पढिबे आ गोटे भी कथा आमे जेमिति एग्जाम पई कहू छी माने एंशिएंट पढिले मेडिवल पढिले ओके एंशिएंट इंडिया मेडिवल इंडिया पढिले किबा एंशिएंट ऑफ मेडिवल पीरियड पढिले एंशिएंट ऑफ मेडिवल पीरियड पढिला उगु आमे गोटे आइसोलेशन रे पढंती ओके कल्चरल डेवलपमेंट गुडा इन आइसोलेशन हैला किंतु जते बेले मॉडर्न पीरियड पढिबे ना एटा को आइसोलेशन रे पढिबे नाही वर्ल्ड रे जहां भी चेंजेस हे जे सही हिसाब रे इंडिया भीतर चेंज हे कोन पई ना इंडिया सही समय रे गोटे जो वर्ल्ड स्पियर को चली आसला ब्रिट एज ए ब्रिटिश कॉलोनी जो ग्लोबल माने जो सेटअप टर भीतर आसीगला तो सेट में इंडिपेंडेंटली हमें ताको पढ़ी परिवा नहीं कौन पाई आप देखो तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अमेरिका रे फीचर्स हमर कॉन्स्टिट्यूशन रे अछि अमेरिकन रिवॉल्यूशन रो फीचर्स हमर आमे पांती हमर कॉन्स्टिट्यूशन रे ओके फ्रेंच रिवॉल्यूशन रो पांती अमेरिकन सिविल वॉर रो पांती इंग्लिश जो इंग्लिश रिफॉर्म हला पार्लियामेंटरी रिफॉर्म हला एतिरु भी आमे फीचर्स सब पांती ओके तो सेति पई हमकु एटा मोस्ट इंपोर्टेंट जे हमकु आइसोलेशन रे पढिबा नाही एउ विशेष की ओरिजिन ऑफ मॉडर्न पॉलिटिक्स निश्चित भाव रे भलो की समस्त पढिबे मु दुटा जिनस डिस्कशन कले गोटे हला अमेरिकन वार ऑफ इंडिपेंडेंस आ गोटे हला हमर अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन ओके अच्छा एबे देखिबा किछि क्वेश्चन देखिबा सेतिरु जे आपनकर कोन कोन हेई पारे क्वेश्चन गोटे क्वेश्चन लेखंतु एमिति भाव रे हेई पारिबो व्हाट वेयर द फैक्टर्स दैट वर्कड इन द ड्राफ्टिंग ऑफ द अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन डू यू agree with Beard's view of the Constitution being an economic document? ओके एटा गोटे क्वेश्चन बियॉन्ड कर व्यू ओके मु जस्ट आपन को कहानीटा कहिछि बाकी किछि व्यू हैला जोडा कि आपन को कलेक्ट करय को पड़े मु एबे आंसर रो स्ट्रक्चर आपन को कहि दउछि ई क्वेश्चन रो आंसर कोन हबो ओके आंसर को स्टेप रे लिखिबे केमति भाव रे लिखिबे आमे अमेरिकन रिवॉल्यूशन डिस्कशन कर जानि
ତାଙ୍କର ଭିୟୁଟା କ'ଣ ଥିଲା, ସିଏ କୋଉ କଣ୍ଟେକ୍ସଟରେ କହିଥିଲେ, ତାକୁ ବି ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିଦେବା, ତାହେଲେ ସରିଯିବ ଆବ ଓକେ ଓରିଜିନ୍ ଅଫ୍ ମଡର୍ଣ୍ଣ ପଲିଟିକ୍ସର ଗୋଟେ ପାର୍ଟ ସରିଯିବ, ତ ବେଟର ହବ ସେଟାକୁ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିଦେବା। ଲେଖି ସାରିଲେ କହିବେ। लिखे चलो सर। ओके ठीक अच्छे। आंसर रो स्ट्रक्चर ओके आंसर रे आपन को कोन कोन रहिबो को को फैक्टर। अच्छा कोन कोन फैक्टर काम कर दियो, आमे तो पढ़िला अमेरिकन रिवॉल्यूशन। अच्छा मु कहूँ ओके अमेरिकन रिवॉल्यूशन ऊपर जेहेतु 60 मार्क रो क्वेश्चन टा जस्ट आप लिखी देबे टिके इंट्रो ओके अमेरिकन रिवॉल्यूशन एंड द यूएस कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्टर ओके ए माने जदी कहिबा। अच्छा मोते खाली गोटे कोन तो सही समय रे यूएस रे केतटा कॉलोनी थिला कोन बा जो अमेरिका वर्तमान यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका कोछन केतटा कॉलोनी थिला कोन केतटा कॉलोनी थिला पढ़ी थी तो निहाती 13 कॉलोनीज थिला ओके 13 कॉलोनीज थिला ए जो 13 कॉलोनीज रो ओके आउ जो माने कॉन्स्टिट्यूशनल ड्राफ्टर थिले आउ जो माने रिवॉल्यूशन रे पार्टिसिपेशन करथिले से माने सेम लोक गुडा ओके ओके जेहेतु से माने सेम लोक गुडा से अमेरिकन रिवॉल्यूशन को जो फिलोसोफी नहीं कि से माने लड़ी थिले बा विप्लव करथिले बा रिवॉल्यूशन करथिले ओके से फैक्टर गुडा ही सब काम देथिला अंतत फर्स्ट अपन इंट्रो रे से गुडा सब लिखिबे ओके अमेरिकन रिवॉल्यूशन जो गुडा जोगु हेतला जो फैक्टर गुडा से गुडा ही थिला फैक्टर अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन तैयारी करिबा ओके से गुडा फैक्टर थिला जो गुडा माने जेमिति गोटे कहिबा अच्छा किसी कोटेशन मु लिखि दो जे बेटर हबो सेदा से हिसाब रे लिखले बेटर हबो आपन से गुडा को ऐड कर देबे ओके पढ़ी तो हबो नै नोट्स भी देबा पॉसिबल नो मु किसी कोटेशन उडा लिखि दो जे तापर मु एक्सप्लेन कर देबे सेटा को ओके कोटा कोन कहि चंदे फर्स्ट गोटे लिखो तो कोटेशन टा इन इन कोर्स ऑफ ह्यूमन इवेंट्स it becomes necessary for the people to dissolve political bands and to assure among the powers of the earth the separate and equal situation to which the laws of nature and nature's God entitle
स्ट्रक्चर एंड नेचर्स entitle them a decent respect to the opinions of the mankind. Okay, ये जो declaration था, okay. एटा सब जो रिप्रेजेंटेटिव थिले 13 कॉलोनीज रो जो रिप्रेजेंटेटिव सब थिले ओके ए 13 कॉलोनीज रो रिप्रेजेंटेटिव माने एटा डिक्लेरेशन भाव रे लिखि थिले ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ओके अच्छा माने जदि कहिबा गोटे प्रकार इक्वालिटी कथा से माने कहि चोंते ओके रेस्पेक्ट ऑफ ओपिनियन कथा कहि चोंते ओके ए कथा गुडा सब कहिदिले एटा होजी तांकर डिक्लेरेशनटा डिक्लेरेशनटा को एटा को जदि पारिबे त लेखिबे लेखि दिथौ इन इन कोर्स ऑफ ह्यूमन इवेंट्स इट बिकम नेसेसरी फॉर द पीपल टू डिसॉल्व पॉलिटिकल बैंड्स ओके एंड टू अश्योर अमंग द पावर्स ऑफ द अर्थ द सेपरेट एंड इक्वल सिचुएशन टू व्हिच द लॉज ऑफ नेचर एंड नेचर्स गॉड एंटाइटल देम अ डिसेंट रिस्पेक्ट टू द ओपिनियन ऑफ मैनकाइंड ओके माने एटा उटा हमर जेमिदि सब कॉन्स्टिट्यूशन रो जो लॉयर मानकर लैंग्वेज जेमति होगे ओके आपन प्रीएम्बल पढंतु किबा अदर्स ओके एटा उटा सेमिदि लैंग्वेज रे से माने लेखि चोंदि याकर ए जो डिक्लेरेशन रे कहबा कथा एवरी इंडिविजुअल को बा एवरी इंडिविजुअल रो ओपिनियन रो रिस्पेक्ट हेबा जरूरी इक्वालिटी रहिबा जरूरी ओके जदि बा पॉलिटिकल डिसिमिलैरिटी रहे तथापि भी इक्वालिटी समस्त को भीतर रहबा दरकार और सब ओपिनियन गुडा को नेबा जरूरी माने हमर जेंदी कॉन्स्टिट्यूशन तयारी हेबा अगुर गोटे कॉम्प्रोमाइज हैला जे प्रीएम्बल भाव रे बा ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन भाव रे जो जवाहरलाल नेहरू कहिले ओके जे एई फ्रेमवर्क भीतर कॉन्स्टिट्यूशन डाओ एक्जेक्टली समिति माने गोटे डिक्लेरेशन डे गले ए डिक्लेरेशन हिसाब रे कॉन्स्टिट्यूशन ता तयारी हेबा कथा ड्राफ्ट करिबा कथा दिस इज द इटा होची सेई डिक्लेरेशन ता ओके ए ड्राफ्ट भीतर ता छोडा से माने आहुरी भी कहिदिले टू एडेड जे ऑल मेन आर क्रिएटेड इक्वल विथ सर्टन इनअलाइनेबल नेचुरल राइट्स लाइक दोज ऑफ लाइफ लिबर्टी ओके एंड ले परसुइट ऑफ हैप्पीनेस माने सब मनिसर एटा होची अधिकार जे कोन माने जदि कहबा मेन ओके क्रिएटेड इक्वल ओके समस्तंकर भीतर ए माने सेई सेम कथाटा इक्वालिटी आउ समस्तंकर जो लाइफ लिबर्टी रो राइट ए कथाटा से माने कहितले कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्टिंग कला बड़े ओके अच्छा ता छोडा ये तो वाला डिक्लेरेशन याकु लेखिबे निश्चित भाबरे ट्राई करिबे मने रखी कि लेखिबा पई इंट्रोडक्शन पार्ट रही ही एगुडा सब गोटे गोटे पार्ट ए भीतर ही कॉन्स्टिट्यूशन ता हेतला तापरे कोन लिखिबे जो कथा गुडा मु कहिले जो दीटा इशू थिला ओके दीटा इशू थिला से गुडा को कहिबे जे केबिति होबो ओके माने फैक्टर गुडा ना जो फैक्टर गुडा जे सेई समय रे एतकी कॉलोनी रे हमर जो जेहेतु फास्ट जो दीटा फेज रे ला फास्ट फेज रे कोनसी नथिला जस्ट ओनली कांग्रेस ता थिला तो सेकंड फेज रे फेडरल रिलेशनशिप केमति होबो स्टेट मन को रिप्रेजेंटेशन केमति होबो सेईटा गोटे इशू ताकु लिखिबे सेकंड रे लिखिबे हमर जो स्लेवरी इशूटा ओके ए कथाटा लिखिबे आउ लिबर्टी वाज प्राइमरी ड्राइविंग फोर्स ए कथाटा भी लिखिबे ए फैक्टर लिबर्टी गुडा सेटा ए डिक्लेरेशन रे अछि आपण ए थ्रू ही चेरो बाहर करकी निजो लैंग्वेज रे आपण लिखि देबे ओके हो आउ ए थिरे आपण गोटे काम करिवे निजो हिसाब रे जदी आउ किछि एमते कोटेशन बा इन लाइन अमेरिकन रिवोल्यूशन भितरे पाउ जते ताहेले भी लिखिबे ओके आउ मेन जोंसटा तांकर फ्रीडम राइट इक्वालिटी ए कथाटा तांकर मेन मोटिव थिला फ्रीडम राइट आउ इक्वालिटी एतकी कथा को इंपोर्टेंस देकी लेखिबे अच्छा ये गला हला फैक्टर हो आउ किछि भी जेमते हिस्टोरिकल फैक्टर रिवोल्यूशन को लेके जो रीजन गुडा सब हला काली रो वीडियो टा को देखिबे देखिना हते जदे सबरे डिस्कशन कराए छि इंटेलेक्चुअल रिवोल्यूशन कथा भी मु कहिदिले काली आउ सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम गुडा भी काली भी सेई कथा गुडा कहिदिले अमेरिकन रिवोल्यूशन रे सेई फैक्टर गुडा थिला जो फैक्टर गुडा जो कॉन्स्टिट्यूशन ता ताकर एमति भाबरे हला आपन को सेटा लेखिबा को पड़िवो ओके अमेरिकन रिवोल्यूशन रो कॉज गुडा सब
ताकू भी मॉडिफाइड फॉर्म रे आपण एथिरे लेखिबा को पड़िबो। ओके फैक्टर गुडा कोन लेखिबे जानि परले कि ने मोटामोटी भाव रे कुवतु मते एटा तो होची गोटे डिक्लेरेशन दा कॉन्स्टिट्यूशन रो हैला अमेरिकन रिवॉल्यूशन रो जो कॉज गुडा से गुडा मेन तापरे नेक्स्ट हैला लिबर्टी। ओके लिबर्टी तापरे हैला राइट्स इक्वल रिप्रेजेंटेशन ए गुडा को सब आपण रिवॉल्यूशन टाकू पढ़िले से गुडा सब जानि परिबे बा देखिले जानि परिबे जे फैक्टर गुडा सब कोन कोन अछि आपण को बस ए गुडा ही लेखिबार अछि ए क्वेश्चन टा आंसर। ओके बुझियला कि नै को तो नेक्स्ट रे कहिबे सेतिर आउ दि तीनटा कोटेशन आपण लेखिबे बाकी गुडा आपण को बही रे अछि से गुडा पढ़ि हि जिवा। ओके हेला कि नै को तो हाँ सर अच्छा ठीक अच्छे ओके तापरे देखिबा आमे नेक्स्ट आड़ को जीवा नेक्स्ट रहला जो बियर्ड कथा। ओके चार्ल्स बियर्ड को कथा कोई जी क्वेश्चन रे डू यू एग्री दैट बियर्ड्स व्यू ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बीइंग ए इकोनॉमिक डॉक्यूमेंट। ओके या को देखिबा जे बियर्ड एक्चुअली कोन कहिथिले आ ताको आपण एनालिसिस केमदि करिवे आपण को एडी व्यूटा तो देई नै ना व्यूटा आपण को लेखिवा को पडिवो जे एक्चुअली बियर्ड कोन कहिथिले। ओके अच्छा बियर्ड एक्चुअली कौन हेतला तांकर सी गोटे तांकर गोटे क्लासिक कहि परबा एन इकोनॉमिक इंटरप्रिटेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। ओके सी पब्लिश कर दिले चार्ल्स बियर्ड चार्ल्स बियर्ड। ओके तांकर सीटा हला क्लासिक वर्क जदि कहबा एन इकोनॉमिक इंटरप्रिटेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। ओके एटा होची तांकर कामटा एथिरे सी एमिति किछि कहिले जोटा कि माने जदि कहबा क्रिएटेड सेंसेशन। ओके सेई पीरियड गोटे सेंसेशन क्रिएट करथिला जतबेले एटा पब्लिश हला। ओके अच्छा जदि कहबा ए वर्क रे ही कॉल्ड इनटू क्वेश्चन द मोटिव्स ऑफ द मेकर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जो कॉन्स्टिट्यूशन तियारिले आमे त फैक्टर गुडा सब देखिले ए फैक्टर गुडा किंतु बियर्ड को कहबा हिसाब रे सी सी कहउछन जे सी रियल मोटिव टा सी देइछन। ओके सी सी कहिले जे ही ओके सी कोन कहले ही कॉल्ड देम टू बी गाइडेड बाय वेस्टेड सेल्फ इंटरेस्ट डन बाय लॉफ्टी। ओके से माने कोन कहले ए माने जो माने कॉन्स्टिट्यूशन तयार करले ओके 13 कॉलोनी रो जो माने जाइतिले से माने एक्चुअली देखनु अमेरिकन रिवॉल्यूशन रे जो माने पार्टिसिपेट करथिले से माने कमर्शियल बैकग्राउंड रो नले इंडस्ट्रियल बैकग्राउंड रो आस्थिले। ओके तांकर कॉमर्स बहुत ट्रेड्समैन सब थिले बिजनेसमैन थिले आइदर नले इंडस्ट्रियलिस्ट थिले तो जेमति आबो डोनाल्ड ट्रम्प को कथा देखनु। ओके सीए भी गोटे जदि कहबा इंडस्ट्रियल बैकग्राउंड रो आस्थिले एग्जैक्टली सेमति सेही समय रे जो माने भी सब थिले से माने सब ए फिगर रु आस्तले तो याको कहबा कथा जे कॉन्स्टिट्यूशन टा जो तयारी गले। ओके ए माने केवल निजर इंटरेस्ट टा को ही देखै छथि। ओके गाइडेड बाय वेस्टेड सेल्फ इंटरेस्ट ए कथा से कहले। ओके सी फर्दर माने कोन कहले ही आर्ग्यूड दे आर द डेलीगेट्स टू द कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन दो हैविंग डिवर्स इंटरेस्ट बिलोंग टू द टू इकोनॉमिक कैटेगरी ऑफ सेल्फ इंटरेस्ट। ओके से माने दीटा कैटेगरी रही थिले तांको कहबा कथा जो कॉन्स्टिट्यूशनल मेंबर माने आइदर मर्चेंटाइल थिले जो गोरा मु कहले सब बिजनेस ग्रुप रो थिले नहले लैंड ओनरशिप थिले। ओके आउ ए मानकर सब ह्यूज प्रॉपर्टी एसेट इन्वेस्टमेंट इन ट्रेड एगुडा सब सेई समय रे थिला आउ अमेरिकन रिवॉल्यूशन पढ़ला बेले मु कहितली आपन को जे अधिकांश बहुत एमिति जो माने प्लांटर थिले किबा बिजनेसमैन मान थिले ताकर हाई डेब्ट थिला इंग्लैंड रो। ओके बहुत लोन सब नेथिले सेइतरु बंचिबा पई भी से माने रिवॉल्यूशन करथिले जे जदि अलगा हे जे ताले आमे रखिया पाइ जु। ओके ई कथाटा आउ ई कथाटा तांकर कॉन्स्टिट्यूशन रे भी देखिबा को मिले। ओके
ओके सेइतिपे समले जदि कहबा हमें गोटे प्रकार जो आर्टिकल ऑफ फेडरेशन ओके इथिरे जदि कहबा सप्रेस लैंड वैल्यूज ओके माने जदि कहबा गोटे प्रकार ये याको कहबा कथाला ई जो कॉन्स्टिट्यूशनल मेकर माने थिले ए माने गोटे प्रकार कॉफ कर देथिले ओके बा माने गोटे प्रकार कोन कहथि दागु विप्लव करकि अधिकार कहि पकेबा ई कथाटा से माने करथिले ई कथाटा बियर्ड कहिले ओके अच्छा आउ आउ गोटे भी कथा बियर्ड यही कथाटा कहवा सहित बहुत गुड़ाए सीए दे तार मैं कौन से क्लासिक वर्क से कहुए बहुत गुड़ाए इविडेन्स देते थोरली रिसर्च करते ओके आउ से हिसाब से सीए दे तो से गोटे प्रकार माने ताकू ठीक बोली भी कही पार ओके किंतु जहाँ भी हो ता पर रिजल्ट जहाँ है एमती बहुत जिनस केवल जो इकोनोमिक इंटरेस्ट रहा से मारे नुह कौन पाई बहुत इंडिविजुअल राइट कथा कहुत इक्वाल जस्टिस कथा कहुत बहुत कथा से भी कहुत तो कम्प्लीटली आम ठीक भी कही पार ना ओके यहाँ है भ्यू ट्राए करेंगे आंसर टा लिखापी आन इकोनोमिक इंटरप्रिटेशन अफ द कन्स्टिट्यूशन चार्ल्स बियर्ड जो कथा सी कहते ये गुडा को सब बही रे प्राय तो देसी चार्ल्स बियर्ड भ्यू जदि ना कि लिखि नपारे मत कह तार आंसर टा अपलोड करदेवि ओके जदि लिखि नपारे कहे जदि लिखि पार्टी कौन सी प्रोब्लेम ना ओके बही रे सब बही गुड़ा प्राय तो देसी ओके जो बही भी अच्छी आपची चार्ल्स बियर्ड भ्यू टा आदि ना कहे मुझे अपलोड करदेवि ठीक अच्छे अच्छा अमेरिकन रिवॉल्यूशन पर फ्रेंच रिवॉल्यूशन आम नेक्स्ट डे डिस्कशन करवा आम गुप्त पीरियड रो आउ किछि कवर कर दवा ठीक अच्छे गुप्त पीरियड रो एमिति भी टाइम बहुत हो गलाणी तथापि गुप्त पीरियड रो आम किछि डिस्कशन करवा आम एडमिनिस्ट्रेशन टा अच्छा कार किछि कहिबार अछि एथिरे अमेरिकन रिवॉल्यूशन और अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन रो फ्रेमवर्क टा कोन हबो फ्रेम टा कोन हबो आपन मानको सब कहि दे छि आपन देखिबे तापरे निजो हिसाब रे आंसर लिखिबा पई ओके किसी कहार अच्छे ओके ओके ठीक अच्छे निजे ट्राए करूँ ना मुझे आपको कहीदेवि ओके अच्छा एबे देखिबा गुप्त पीरियड रो सोसाइटी कौन थी गुप्त सोसाइटी इटसेल्फ इज ए क्वेश्चन सोसाइटी ड्यूरिंग गुप्त गुप्त मानक समय रे सोसाइटी केमिति थिला आमे ऑलरेडी जानी बहुत थर रेकॉर्डिंग सॉरी रेकॉर्डिंग कहते बहुत थर पढ़ी चाहते ओके जे इंडियन सोसाइटी डा चारिटा वर्ण रे डिवाइड हेतला ओके जे ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र एमती भाव रे डिविजन हेतला ओके अच्छा किंतु जदि कहिबा आमे ड्यूरिंग गुप्त पीरियड ओके अच्छा कोन कोन हेतला तार स्ट्रक्चर टाकु देखिबा आमे गुप्त समय रे गोटे थिला लेखंतु टिके society was divided into barnas barna re divide itna charita barna re brahman kshatriya vaishya shudra bracket re lekhibe okay au kon kuha hotla gupta samay ro jo view ta thila je gote ideal society okay ba ideal society society jo ta ideal social order jo ta seita hala je ei order re hi roibo brahman kshatriya vaishya shudra ओके आउ गोटे स्टेट रो ड्यूटी होची द स्टेट वाज एक्सपेक्टेड टू प्रिजर्व इट ओके स्टेट वाज एक्सपेक्टेड टू प्रिजर्व इट ओके जेमिति ए डिवीजन सोशल ऑर्डर रे कोनोसी माने डेटोरिएशन होबो नै याकु दृष्टि रे रखिबा या उपरे काम करबा होची गोटे स्टेट रो काबो ए कथाटा सेही समय रे जदि आपन देखिबा डिफरेंट टेक्स्ट गुडारे ताहले आमे जानिबा को पाहंती ओके हाँ आउ जो कि ए गुप्त पीरियड आमे गुप्त पीरियड आउ गोटे ट्रेंड देखते जे बहुत गुड़ाए स्मॉल स्टेट सब होता ओके बहुत स्मॉल स्टेट सब होता आउ जहाँ भी स्मॉल सब स्टेट हो ओके किंग ऑफ द स्टेट किंग ऑफ दैट स्टेट वाज एक्सपेक्टेड टू रिकॉग्नाइज दिस एज द आइडियल सोशल ऑर्डर ओके जो नुआ स्टेट गुडा भी आम जी देखा मयूरान एम्पायर आइडियल ऑर्डर टा ना ओके ऑर्डर टा ना तो यही समय किंतु गुप्त पीरियड रे ये कथा गोटे जी कह आइडियल ऑर्डर रो रूप नहीं था आहुला जदि कौन नुआ स्टेट भी हूँ से नुआ स्टेट रो किंग यहाँ हूँ फास्ट ड्यूटी जे सी ये सोशल ऑर्डर टा को कौन करेंगे रेकग्नइज करेंगे
ଆଉ ସେଇ ହିସାବରେ ହିଁ ସିଏ ରୁଲିଂ କରିବେ, ଏଇ କଥାଟା ସେଇ ସମୟରେ କୁହାଯାଉଥିଲା। ଓକେ, ଆଉ ବ୍ରାହ୍ମଣ ଯଦି କହିବା କେମ୍ ଟୁ ଏକ୍ସର୍ଟ ଏ କନସିଡରେବୁଲ ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସ ଅନ୍ ଦ କିଙ୍ଗସ, ଓକେ, ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନଙ୍କର ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସ ବହୁତ ବଢିଗଲା। ହଁ, ୟା ମାନେ ନଉଛେ ୟା ପୂର୍ବରୁ ବି ନଥିଲା, ୟା ପୂର୍ବରୁ ବି ଥିଲା। କଣ ପାଇଁ ନା ଚନ୍ଦ୍ରଗୁପ୍ତଙ୍କୁ ଯିଏ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କରୁଥିଲେ ଚାଣକ୍ୟ, ସିଏ ବି ପ୍ରାୟ ବ୍ରାହ୍ମଣ ଥିଲେ। ୟା ପୂର୍ବରୁ ଆପଣ ବିନ୍ଦୁସାର କଥା କୁହନ୍ତୁ, ବିମ୍ବିସାର କଥା କୁହନ୍ତୁ, ଅଜାତ ଶତ୍ରୁ କଥା କୁହନ୍ତୁ, ତାଙ୍କୁ ବି ଯେଉଁମାନେ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କରୁଥିଲେ ସେମାନେ ବି ବ୍ରାହ୍ମଣ ହିଁ ଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ସେଟା ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ ପର୍ସନ ଉପରେ ଡିପେଣ୍ଡ କରୁଥିଲା, ଆଜ୍ ଏ ସୋସାଇଟି ନଥିଲା। କିନ୍ତୁ ଏଇ ସମୟରେ ସୋସାଇଟିରେ ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନଙ୍କର କିଙ୍ଗ ଉପରେ କନସିଡରେବୁଲ ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସ ଥିଲା। ଓକେ, ଆମେ କୋଉଥିରୁ ଜାଣନ୍ତି ଏଇ କଥାଟା, ଆମେ ଏଇଥିରୁ ଜାଣନ୍ତି ଯେ ବ୍ରାହ୍ମଣସ ରିସିଭଡ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଫ୍ରମ କିଙ୍ଗସ ଆଣ୍ଡ ଅଦର୍ସ। ଓକେ, ରାଜା ମାନେ ବହୁତ ପ୍ରକାରେ ଏଇ ଯଦି କହିବା ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନଙ୍କୁ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଗ୍ରାଣ୍ଟ ସବୁ ଦଉଥିଲେ। ଓକେ, ଖାଲି ରାଜା ମାନେ ଦଉନଥିଲେ, କିଙ୍ଗସ ତାଙ୍କ ଅଫିସିଆଲ ଏ ସମସ୍ତେ ବି ଏମାନଙ୍କୁ ସବୁ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଗ୍ରାଣ୍ଟ ସବୁ ଦଉଥିଲେ। ଓକେ, ଆଚ୍ଛା, ଆଉ ଯେଉଁ ସମୟରେ କି ଆମ ଯଦି କହିବା ବ୍ରହ୍ମଦେୟ ଭିଲେଜ, ଓକେ, ବ୍ରହ୍ମଦେୟ ଭିଲେଜ କଥା ଆମେ କୁହନ୍ତି, ଗୋଟେ ଟର୍ମ ଆସେ ବ୍ରହ୍ମଦେୟ। ଓକେ, ମା ବ୍ରାହ୍ମଣ ଭିଲେଜ ଯୋଉଗୁଡାକୁ ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନଙ୍କୁ ଆଇଦର ଡୋନେସନ ଦିଆ ହଉଥିଲା, ନହେଲେ ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନେ ନୂଆ ଜାଗାକୁ ଯାଇକି ତିଆରି କରୁଥିଲେ ଭିଲେଜ, ଏଇଗୁଡା ସବୁ। ଏଇଥିରୁ ଆମେ ଯଦି କହିବା ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନେ ଗୋଟେ କନସିଡରେବୁଲ ହାଇ ପୋଜିସନରେ ଥିଲେ, ଆଉ ୟାଙ୍କର ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସ କିଙ୍ଗଙ୍କ ଉପରେ ବି ବହୁତ ପରିମାଣରେ ଥିଲା। ଓକେ, ହଁ, କିନ୍ତୁ ଇଏ ତ ଗଲା ଫାର୍ଷ୍ଟ ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନଙ୍କର ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସ। ସେକେଣ୍ଡ କାଟାଗୋରୀ ଯଦି କହିବା, ସେକେଣ୍ଡ ଇନ୍ ସେକେଣ୍ଡ ପଏଣ୍ଟ, ବର୍ଣ୍ଣ ଅର୍ଡର ୱାଜ୍ ଆନ୍ ଆଇଡିଆଲ ଅର୍ଡର, ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭାବରେ ଥିଲା। ଏଣ୍ଡ ଦେୟାର ୱେଆର୍ ମେନି ଗ୍ରୁପ୍ସ ଇନ୍ ସୋସାଇଟି ହୁଜ୍ ବର୍ଣ୍ଣ ଆଇଡେଣ୍ଟିଟି କୁଡ୍ ନେଭର ବି ଡିଟରମାଇଣ୍ଡ। କିନ୍ତୁ ଏଇ ଗୁପ୍ତ ପିରିୟଡରେ ଏମିତି ସବୁ ଜିନିଷ ହେଇଥିଲା, ଏମିତି ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ସୋସିଆଲ ଗ୍ରୁପ୍ ଥିଲେ ଯେଉଁମାନେ କୋଉ ବର୍ଣ୍ଣ କାଟାଗୋରୀରେ ଆସୁଛନ୍ତି ସେଇ କଥାଟା ଆମକୁ ଜଣାନଥିଲା। ଓକେ, ସେମାନେ କୋଉ କାଟାଗୋରୀ ଭିତରେ ସେମାନଙ୍କୁ ରଖାଯିବ ଏଇ କଥାଟା ନଥିଲା। ହଁ, ଆଉ ଗୋଟେ ବି କଥା ଯେ ଆମର ବର୍ଣ୍ଣ ଅର୍ଡରଟା ଡ୍ୟୁଟିଜ ଉପରେ, ଓକେ, ଯେ ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନେ ଏଇଆ କରିବେ, କ୍ଷତ୍ରିୟ ଏଇଆ କରିବେ, ବୈଶ୍ୟ ଏଇଆ କରିବେ, ଶୂଦ୍ର ଏଇଆ କରିବେ, କିନ୍ତୁ ଏଇ ସମୟରେ ଏଇ ଅର୍ଡରଟା ନଥିଲା। ଓକେ, ଇଟ୍ ୱାଜ ଆଜ୍ୟୁମ ଦେୟାର ଦ ବର୍ଣ୍ଣ ୱୁଡ୍ ପରଫର୍ମ ଦେୟାର ଡ୍ୟୁଟିଜ। ଓକେ, ଇଚ୍ ବର୍ଣ୍ଣର ଲୋକ ନିଜ ବର୍ଣ୍ଣ ଡ୍ୟୁଟି କରିବେ, ବଟ୍ ଇନ୍ ରିଏଲିଟି ଦେ ମେ ନଟ୍ ହାଭ୍ ଡନ୍ ସୋ, କିନ୍ତୁ ଇନ୍ ରିଏଲିଟି ସେମିତି କିଛି ହେଉନଥିଲା, ସେମିତି ବହୁତ ପରିମାଣରେ ହେଉନଥିଲା। ଓକେ, ତ ଏଇଥିରୁ ଆମେ ଯଦି ଗୋଟେ କଥା ଦେଖିବା ତାହେଲେ ଏଇଆ ଯେ ଡ୍ୟୁରିଂ ଗୁପ୍ତ ପିରିୟଡ ରିଏଲ ସୋସାଇଟି ୱାଜ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଫ୍ରମ ଦ ଆଇଡିଆଲ ସୋସାଇଟି। ଆମେ ଯୋଉ ବର୍ଣ୍ଣ ଅର୍ଡର କଥା କହିଲେ ଦିସ୍ ଇଜ ଆଇଡିଆଲ ସୋସାଇଟି, କିନ୍ତୁ ରିଏଲ ସୋସାଇଟି ଇଜ ସମଥିଂ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଫ୍ରମ ଆଇଡିଆଲ ସୋସାଇଟି। ଓକେ, ହଁ, ଆଉ ଏଇ କଥାଟା ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନେ ବି ସେଇ ସମୟର ବ୍ରାହ୍ମଣ ରାଇଟର୍ସ ମାନେ ଯୋଉ ଧର୍ମଶାସ୍ତ୍ର ଲେଖିଛନ୍ତି ଏଇ କଥାଟା ସେମାନେ ବି ମାନେ ସେମାନେ ବି ତାକୁ ସ୍ୱୀକାର କରିଛନ୍ତି। ଓକେ, ତ ଏଇଥିପାଇଁ ଏଇ ସମୟରେ କଣ ହେଲା ଏଇ ଯୋଉ ଧର୍ମଶାସ୍ତ୍ର ଗୁଡାରେ, ଓକେ, ଧର୍ମଶାସ୍ତ୍ର ଗୁଡା ଯେହେତୁ ଆଇଡିଆଲ ସୋସାଇଟି ଆଉ ରିଏଲ ସୋସାଇଟି ଡିଫରେଣ୍ଟ ଥିଲା, ସେଇଥିପାଇଁ କଣ ହଉଥିଲା ଦେ ଦେୟାର ଫୋର ଟ୍ରାଏ ଟୁ ଡିଟରମାଇନ୍ ଦ ଷ୍ଟାଟସ ଅଫ ଭାରିୟସ କାଷ୍ଟ, ଓକେ, ଅର୍ ଜାତିଜ ଇନ ସୋସାଇଟି, ଗିଭିଂ ଫିକ୍ଟିସିୟସ ଏକ୍ସପ୍ଲାନେସନ ଅଫ ଦେୟାର ଓରିଜିନ। ଓକେ, ମାନେ କଣ ହଉଥିଲା, ଯେହେତୁ ଏଇଟା ବହୁତ ଭାବରେ ପ୍ରଚଳିତ, ମାନେ କଣ କହିଲେ ଆଇଡିଆଲ ସୋସାଇଟି ଗୋଟେ ଚାରିଟା ବର୍ଣ୍ଣ ଉପରେ, କିନ୍ତୁ ରିଏଲ ସୋସାଇଟିରେ ବହୁତ କାଟାଗୋରି ଥିଲେ, ବହୁତ କାଷ୍ଟ ଥିଲେ। ଓକେ, ଯେମିତି ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟେ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଦେଇକି କହୁଛି, ଆମ କାଷ୍ଟ କଥା କହୁଛି ମୁଁ। ଓକେ, ଆମର ହେଲା ମହାନ୍ତ ଆମ ଟାଇଟେଲ, ଓକେ, ଆମର କାଷ୍ଟ ହେଲା କୁଡ଼ୁମି। ଓକେ, ଯଦି କହିବା ଇଣ୍ଡିଆର ଗୋଟେ ଲାର୍ଜେଷ୍ଟ ପପୁଲେଟେଡ କାଷ୍ଟ ହେଲା ଆମର କାଷ୍ଟ ଏଟା, ଓକେ, କୁଡ଼ୁମି କାଷ୍ଟ ଇଣ୍ଡିଆର ପ୍ରାୟ ଏରାଉଣ୍ଡ ମାନେ 5 କ୍ରୋର ପପୁଲେସନ ଅଛନ୍ତି ପାଖାପାଖି କହିବାକୁ ଗଲେ, ମାନେ ୟୁପି ବିହାର ଓଡ଼ିଶାର ତ କେବଳ 2ଟା ପାଖାପାଖି 3ଟାରେ ଅଛନ୍ତି, ମାନେ କେନ୍ଦୁଝର, ମୟୂରଭଞ୍ଜ ଆଉ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ରେ ଅଛନ୍ତି, କିଛି କିଛି ଢେଙ୍କାନାଳ ଆଉ ସମ୍ବଲପୁର ସାଇଡ୍ରେ ବି ଅଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ବହୁତ କମ୍ ପରିମାଣ। ଯାଜପୁର ଏରିଆରେ ବି କିଛି ରହୁଛନ୍ତି, ନହେଲେ ଅଦର୍ସ ଏରିଆରେ ପାଇବେନି, ଯେଉଁଥିପାଇଁ କି ଆମର କାଷ୍ଟକୁ ବହୁତ ଜଣ ତାକୁ ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ଫାଷ୍ଟ ଫାଷ୍ଟ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଯାଇଥିଲି, ଆମକୁ ସେତେବେଳେ ମୋତେ ଏସ୍ଟି ଭାବୁଥିଲେ, ଓକେ, ଭାବୁଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ସେଇଆ ନୁହଁ, ଆପଣଙ୍କର ଝାଡ଼ଖଣ୍ଡ ହେଲା, ୱେଷ୍ଟ ବେଙ୍ଗଲ,
यूपी हेला, महाराष्ट्र हेला, आपण अप टू गुजरात, सरदार वल्लभ भाई पटेल, ओके सी हो जदे आमो कास्टर, ओके सरदार वल्लभ भाई पटेल सी भी आमो कास्टर। तो आहुरी भी बहुत पर्सनालिटी अछन्ते, शिवाजी को आपण एग्जांपल ले परबे, छत्रपति शिवाजी सी भी आमो कास्टर, ओके कुडमी कास्टर सी भी। अच्छा आमर कास्ट रे एमते माने कोन होची, ए जो किछि कास्ट एमते तिले जो मान को ए चारिटा फोल्ड भितरे ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र ए कास्ट भितरे रखी हुए नाही, ओके जो कथाटा मु कहली कोन पाई ना, जो धर्मशास्त्र गुडा रे भी अछि जे आइडियल सोसाइटी एमते हे तबा दरकार, किंतु इन रियलिटी बहुत ग्रुप तिला, सोसाइटी तिला जो मान को कि ए ग्रुप भितरे रखी हो नतिला, ओके सेति पई ए समय रे कोन हला गोटे नुआ प्रकार आइडियोलॉजी बाहरिला से समय, ओके नुआ गोटे प्रोसेस बाहरिला, कौन सेटा प्रोसेस टा इया जे ए सब जो कास्ट गुडा रहिले सेमान को ए फोर फोल्ड वर्ण सिस्टम भितरे इंडक्ट करिवार गोटे प्रोसेस टा चलतला गुप्त पीरियड रे, ओके आ जोटे की सतो कहले एबे भी आ माने जदी कहिबे तार एबे भी सही प्रोसेस टा चली छि, ओके। अच्छा ए तो एति पे कोन कोले किछि कास्ट, ओके माने जेमते फॉर एग्जांपल आमर कास्ट टा कथा कहू, ओके आमर कास्ट गुडा एगुडा एमदि प्रकार अपन ताको ट्राइबल भितर रखि परबेनी, किबा जदि कहिबे मूल तो ट्राइबल किंतु ट्राइबल नहोति, ओके माने पूरा प्लेन एरिया रे रहउछन्ति, माने एग्रीकल्चर एज मेन ऑक्युपेशन, किंतु ट्राइबल सोसाइटी रे सेया हुए ने, किंतु जदि कस्टम्स गुडा देखिबे सब ट्राइबल कस्टम सब, ओके तो ए माने कोन कोले आउ इन्फ्लुएंशियल भी बहुत, मु जो एग्जांपल भी आपन को कहली एबे माने से, ओके माने जेमते सरदार वल्लभ भाई पटेल को पटेल टाइटल गुजरात रे लेखांते आमो कास्ट उडा, ओके तो माने देखिबे जदि गोटे प्रकार इन्फ्लुएंशियल, ओके वेल डन फैमिली गुडा सब वेल डन कास्ट, ओके आउ किछ जगह रे अछन्ते बहुत ही तळे अछन्ते, तो ए माने कोन कोले ए प्रकार कास्ट गुडा को ए माने ए क्षत्रिय फोल्ड भितरे आनिबा को ट्राई करा हला, ओके क्षत्रिय फोल्ड भितरे आ सेमान को कहले क्षत्रिय मान को जेमती वंश थाय आर्य मान को सूर्य वंश हला चंद्र वंश हला एमती, ओके कास्ट गुडार गोत्र थाय, ओके वर्ण रो भी गोत्र अछि कास्ट रो भी गोत्र अछि, सेमाने कोन कोले ए प्रकार कास्ट गुडार को सेमाने कहले जे आपन को ए ए ए गोत्र गुडा चंद्र वंश रो ए ए गोत्र गुडा सूर्य वंश रो ए कथाटा सेमाने कहले आ ए प्रोसेस ता सेही समय रे हला, ओके आर्यनाइजेशन प्रोसेस को आज आर्यीकरण हला, ओके जो ट्राइबल कास्ट को तो किबा अपन अदर कास्ट गुडा को तो जो गुडा ए फोर फोल्ड भीतर आसु नथिले से मान को आर्यीकरण कला करा हला से समय रे, ए माने बाय डिफॉल्ट आर्यन नथिले, ओके बा व्हाट एवर मे बी आर्यन थांत कि न थांत हम को इतिहासकार माने जहा कहउछन्ति जे ए मान को से फोल्ड भीतर को आणा गला, ओके फिक्टियस ओरिजिन सब दियाला जे अपन ए कश्य पटु बाहरिछन्ति किए आपणकर से कोन कोन कहती आपणकर गोत्र गुड़ा सब मु जानि डिटेल्स आमर तो सब ट्राइबल टाइप रो नेम गुड़ा अछि विशेष के ब्राह्मण को तो हमर ओडिसा खंडाय त माने कहतु कोन ओडिसा रे कास्ट गुड़ा कोन फोर फोल्ड वर्ण सिस्टम भितर आछि ओडिसा रे फोल्ड फोर फोल्ड वर्ण सिस्टम हमर एते इन डेप्थ नो कोन पाई जाय छथि ओडिसा सिस्टम टा ओडिसा बहुत टाइम पर्यंत इंडिपेंडेंट थिला आइसोलेशन रे थिला जो आर्यन इन्फ्लुएंस टा ओडिसा रे बहुत हेइ नथिला ओडिसा रे खंडायत मान को बे माने आर्य करिया को क्षेत्रीय कर देले, ओके विशेष के ओडिसा रे खंडायत कास्ट को बहुत कास्ट हेले करण हेले वैष्णव हेले ए माने तो ब्राह्मण आड़ को चली गेले, ओके ए टाइप रो जिंस होला सब मिक्स अप हेला, ओके ए सर होइन सन जेतले सर से होइन सन जेतले ओडिसा विजिट करथले माने कलिंग से एमती किछि लेखिथिले ना कि से एटा गोटे प्लेस जोटी ब्राह्मणिकल इन्फ्लुएंस देखि पर नथिले एमती कोन ना से न थिला ओडिसा रे से जिनसडा न थिला सत्त कहले ओडिसा रे न थिला आ बहुत वर्ष पर्यंत आपण देखु ना इस्लाम रो इन्फ्लुएंस ओडिसा रे केते आसला माने ओडिसा रे बहुत समय पर्यंत निजर इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी रखिथिला, ओके सी एके तो बहुत पावरफुल थिला नहले एते डिप्रेस्ड थिला जोति पई कि माने से सिचुएशन टा हो जहां भी हो आमे पढंती गोटे माने ग्लोरियस ट्रेडिशन सब देखंती काहरी विवरण रे भी आमे पाइबाने, ओके किंतु लेटर स्टेज रे हेला आइता, ओके विशेष कि यार मेन टाइम टा जदि कहबा आमे गंगो पीरियड समवंशी पीरियड मेडिवल टाइम रे समवंशी पीरियड रो ए जिनसोटा आरंभ होला आर्यनाइजेशन कथाटा समवंशी पीरियड रो आरंभ होला जो समय रे आमर जो जजाति केसरी मरकत केसरी उनकर नाम सुनिथिबे बा चंद्रवंशी राजा मानको समय रे सेही समय रे हला तापर सेटा गंग वंश आसला तापर आसला आमर जदि कहबा सूर्य वंश ए मानको समय रे सेही जिनसोटा हला आ सेही समय रे खंडायत कास्टटा आमर बहुत पुराना
ବୁଝି ପାରିଲେ, ଖଣ୍ଡାୟତ ମାନେ ବହୁତ ଆଗରୁ, କଣ ପାଇଁ ନା ଯୋଉମାନେ ଖଣ୍ଡା ଧରୁଥିଲେ, ଯୁଦ୍ଧ ଆଜ୍ଞା କରୁଥିଲେ, ନର୍ମାଲ ଟାଇମରେ ଚାଷ କରୁଥିଲେ, ସେଇମାନେ ସବୁ ଆମର ଖଣ୍ଡାୟତ ଥିଲେ, ମାନେ ବାଇ ଡିଫଲ୍ଟ ସେମାନେ ଏଗ୍ରିକଲଚରାଲିଷ୍ଟ, କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ଷ୍ଟେଟର ଡିମାଣ୍ଡ ହୁଏ ଯୁଦ୍ଧ କରିବା ପାଇଁ ସେମାନେ ଯାଉଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ନର୍ଥ ଇଣ୍ଡିଆରେ ଯଦି ଦେଖିବେ କ୍ଷତ୍ରିୟ ମାନେ ଏଗ୍ରିକଲଚର କରୁନଥିଲେ, ଆମର କିନ୍ତୁ ଏଠି କ୍ଷତ୍ରିୟ, ରାଇଟ୍ ତ ସେଇଥିପାଇଁ ଆମର ଓଡ଼ିଶାରେ ସେଇ ବର୍ଣ୍ଣ ସିଷ୍ଟମଟା କାମରେ ଲାଗେନି। ଆଉ ଯଦି ଦେଖିବେ ଏତେ ରିଜିଡ୍ ବି ନୁହଁ ଓଡ଼ିଶାରେ, ହଁ କିଛି କିଛି ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟରେ ମାନେ କାଷ୍ଟ ସିଷ୍ଟମଟା ଓଡ଼ିଶାରେ ବି ବହୁତ ରିଜିଡ୍, କିନ୍ତୁ ଯଦି ଦେଖିବେ କମ୍ପାରେଟିଭଲି ନର୍ଥ ଇଣ୍ଡିଆ ଠୁ ବହୁତ ହିଁ ହାଲକା। ଓକେ ଆଚ୍ଛା, ସେ ଯାହା ବି ଯୋଉ ହଉ ଜାଗାରେ ବ୍ରାହ୍ମିଣ ମାନେ ବେଶୀ ଅଛନ୍ତି ସେଠି କାଷ୍ଟ ଯେମିତି ବେଶୀ ଅଛି, ଯେମିତି ଗଞ୍ଜାମରେ ଯୋଉଠୁ ମୁଁ ହଁ ବିଲଙ୍ଗ କରୁଛି ଗଞ୍ଜାମରେ, ସେଇଠି ଗଞ୍ଜାମରେ ବହୁତ ଅଧିକ ଅଛି କାଷ୍ଟ ସିଷ୍ଟମ। ବିଶେଷ କି ଗଞ୍ଜାମରେ, ପର୍ଟିକୁଲାରଲି ଗଞ୍ଜାମରେ, ଅଦର ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ଗୁଡ଼ାରେ ପ୍ରାୟତଃ ଏତେ ନାହିଁ। ଓକେ ହଁ ଅଦର ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ, ଟ୍ରାଇବାଲ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ଗୁଡ଼ାରେ ତ କିଛି ବି ନାହିଁ। ଓକେ ଆପଣ ସେଗୁଡ଼ା ବହୁତ କମ୍ ଦେଖିପାରିବେ ଟ୍ରାଇବାଲ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ଗୁଡ଼ାରେ, ଭଲ ହେଲା। ତ ଇଣ୍ଟର କାଷ୍ଟ ମ୍ୟାରେଜ ବି ପ୍ରବଳ। ଓକେ ତ ଯାହା ବି ହଉ ଆମେ ସେଆଡ଼କୁ ଯିବାନି। ତ ହଁ ଏଇ ଭିତରେ କିନ୍ତୁ ଆମର ସେ ସମୟରେ କଣ ହଉଥିଲା, ଏଇ ଆରିୟନ ମାନେ ଆଉ ଗୋଟେ ଟର୍ମ ସେତେବେଳେ ଇସ୍ୟୁ କଲେ। ଓକେ ଗୋଟେ ଟର୍ମ ଆସେ ବର୍ଣ୍ଣ ଶଙ୍କର। ଓକେ ବର୍ଣ୍ଣ ଶଙ୍କର ଏଇ ଟର୍ମଟା ଏଟା ବେଳେ ବେଳେ ଆସେ ଏଗ୍ଜାମରେ ବି। ଓକେ ବର୍ଣ୍ଣ ଶଙ୍କର ସେମାନେ କୋଉ ଗୁଡାକୁ କହିଲେ, ଆକ୍ଚୁଆଲି କଣ ହେଲା, ବିଶେଷ କି ସଷ୍ଟେନାନ୍ସ ପାଇଁ ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନେ ସେମାନେ କଣ କରୁଥିଲେ, ଯେ ବର୍ଣ୍ଣ ସିଷ୍ଟମଟା ରିଜିଡ୍ ହେବା ଜରୁରୀ। ଓକେ ନହେଲେ ନିଜକୁ ସେମାନେ ସଷ୍ଟେନ୍ କେମିତି କରିବେ, ନିଜେ ପାଇବେ କେମିତି, ସେମାନେ ସେମାନେ ଅଲଗା ଲୋକଙ୍କର ପରିଶ୍ରମରେ ବଞ୍ଚୁଛନ୍ତି ନା। ଆମର ଓଡ଼ିଶାରେ ବିଶେଷ କି ନେବେ ନାହିଁ କେହି ବି, ଓକେ କେହି ହାର୍ଡଲି ନେବେନି, ମୁଁ ଯାହା ଶୁଣିଛି ଯେତିକି ଜାଣିଛି ସେଇ ହିସାବରେ କହୁଛି। ଆମର ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନଙ୍କର ଗୋଟେ ଅଛି ପଣ୍ଡା, ଓକେ ଆପଣ ଏଇ ପୁଣ୍ୟ ସ୍ମରଣ ବି, ସେ ପଣ୍ଡା ଟାଇଟେଲ ତାଙ୍କର ବି, ମୁଁ ଜାଣିନି ଇନ୍ ଡିଟେଲ୍ସ କେତେ ସେ, ମୁଁ କିନ୍ତୁ ଶୁଣିଛି ଯାହା, ଏଇ ଯୋଉ ପଣ୍ଡା କାଷ୍ଟର ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ସତ କହିଲେ ଓଡ଼ିଶାର ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନେ ପର୍ଟିକୁଲାରଲି, ବାକି ସବୁ ଯେତିକି ତ୍ରିପାଠୀ ମିଶ୍ର କୁହନ୍ତୁ ଏଇ ଟାଇଟେଲର ଥ୍ରୋ ଆଉଟ୍ ଆପଣ ଇଣ୍ଡିଆରେ ପାଇବେ। ଓକେ କିନ୍ତୁ ପଣ୍ଡା ଟାଇଟେଲର ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନେ ଦେଖିବେ ଆମର ପର୍ଟିକୁଲାରଲି ଆପଣ ଓଡ଼ିଶାରେ ହିଁ ପାଇବେ। ଓକେ ଆଉ ଏମାନଙ୍କୁ ଆମର ଗୋଟେ ଅଛି ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନେ, ନର୍ଥ ଇଣ୍ଡିଆନ ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନେ ଗୋଟେ କୁହନ୍ତି ହଳୁଆ ବ୍ରାହ୍ମଣ କୁହନ୍ତି। ଓକେ ହଳୁଆ ବ୍ରାହ୍ମଣ କୁହନ୍ତି ସେଟା କଣ ଆପଣ ପାଇଁ ନା, ସାଉଥ ଓଡ଼ିଶାରେ ହିଁ ପାଇବେ, କଣ କହିଲେ, ସେଟା ସାଉଥ ଓଡ଼ିଶାରେ ଆପଣ ବେଶୀ ପାଇବେ, ହଁ ମାନେ ଗଜପତି ଗଞ୍ଜାମ ଏଠି ତାଙ୍କ ସରନେମଟା ପୁରା ସାହୁ ଥାଏ, SHU। ଆଚ୍ଛା ଯାହା ବି ହଉ ମୁଁ ଯେତିକି ଜାଣିଛି ମୁଁ ସେଇ ହିସାବରେ କହୁଛି। ଓକେ ମାନେ ହଳୁଆ ବ୍ରାହ୍ମଣ କୁହାଯାଏ, କଣ ପାଇଁ ନା ଏମାନେ ହଳ କରନ୍ତି ବା ଏଗ୍ରିକଲଚର କରୁଥିଲେ। ଓକେ ଯାହା ବି ହଉ ତ ଏଇ ହିସାବରେ, କିନ୍ତୁ ମାନେ ଓଡ଼ିଶାରେ ବି ସେମାନେ ଆସିଲେ ଯେତେବେଳେ ବ୍ରାହ୍ମଣିକାଲ ଫୋଲ୍ଡଟା ଆସିଲା, କିମ୍ବା ଆମେ ନର୍ଥ ଇଣ୍ଡିଆରେ ପର୍ଟିକୁଲାରଲି ଗୁପ୍ତ ଏମ୍ପାୟାରରେ ନେଉଛନ୍ତି, ସେଇ ସମୟରେ କଣ ହେଲା, ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନେ ଦେଖିଲେ ଯେ ଯୋଉ କାଷ୍ଟ ଗୁଡାକୁ ବର୍ଣ୍ଣ ଫୋଲ୍ଡ ଭିତରେ ନେଇ ହେବା କଥା ନେଇଗଲେ। ଓକେ ଆଉ ସେମାନେ ଏଇଆ କରିଦେଲେ, ସେତେବେଳେ କଣ ହୁଏ, ଆପଣ ଗୋଟେ ଏଗ୍ରିକଲଚରାଲ କାଷ୍ଟ ଗୁଡାକୁ ଦେଖନ୍ତୁ। ଓକେ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଉପରେ କାଷ୍ଟକୁ ଯେମିତି ମୁଁ ଯେମିତି ଆପଣଙ୍କର ମୁଁ ଆମର କାଷ୍ଟ ଗୋଟେ କହିଲି, ଓକେ ଆପଣଙ୍କର ସେମିତି ଆହୁରି ବହୁତ ଏଗ୍ରିକଲଚର ଏଗ୍ରିକଲଚରାଲ କାଷ୍ଟ ଅଛନ୍ତି ଯେଉଁମାନେ ଏଗ୍ରିକଲଚର କୁ କରନ୍ତି, ୟାଙ୍କର ଭିତରେ ଇଣ୍ଟର କାଷ୍ଟ ମ୍ୟାରେଜ ବି ହଉଥିଲା। ଓକେ କଣ ପାଇଁ ନା ଆପଣଙ୍କର ସେ ସମୟରେ ରିଜିଡ୍ ନଥିଲା, ଆଉ ଆକର୍ଡିଂ ଟୁ ଏଗ୍ରିକଲଚର ସେଇ କଥା ମାନେ କଣ ପ୍ରଫେସନ ହିସାବରେ ସେଟା ହଉଥିଲା, କିନ୍ତୁ ମନେକର ଗୋଟେ କାଷ୍ଟ କୁ ସେମାନେ କ୍ଷତ୍ରିୟ ଫୋଲ୍ଡ ଭିତରକୁ ନେଇଗଲେ, ଆଉ ଗୋଟେ କାଷ୍ଟ ଦେଖିଲେ ଯେ ସେମାନେ ଆମକୁ ଆସେପ୍ଟ କରୁନାହାନ୍ତି, ସେମାନେ ତାଙ୍କୁ ଶୂଦ୍ର କାଷ୍ଟରେ ରଖିଲେ। ଓକେ ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଶୂଦ୍ର କାଷ୍ଟରେ ରଖିଲେ, ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଉ ଗୋଟେ କାଷ୍ଟର ନଉଛି, ମାନେ ଆଉ ଆମର ଦୁଇଟା କାଷ୍ଟ ନଉଛି, ମୁଁ କୁଡ଼ୁମି ଗୋଟେ, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ସାନ୍ତାଳ। ଓକେ ସାନ୍ତାଳ ଯଦି ଦେଖିବେ ଆମର ଏଇ ଦୁଇଟା କାଷ୍ଟ ଭିତରେ କଲଚରାଲ ସିମିଲାରିଟିଜ ବହୁତ। ଓକେ ବହୁତ ଭାବରେ କଲଚରାଲ ସିମିଲାରିଟି ଅଛି, ମାନେ ଆପଣଙ୍କର ଯଦି କହିବା ଫୁଡ୍ ଠୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି ଫେଷ୍ଟିଭାଲ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପ୍ରାୟ ବହୁତ ସିମିଲାର। ଓକେ ଯଦି କହିବା ଏରାଉଣ୍ଡ 80% ସିମିଲାର, ଡ୍ରେସିଂ ଷ୍ଟାଇଲ ବି, ଡ୍ୟାନ୍ସ ଫ୍ୟାନ୍ସ ଇତ୍ୟାଦି ବି ଯଦି କହିବେ, ଡିଫରେଣ୍ଟ କଲଚରାଲ ଏଲିମେଣ୍ଟ ଗୁଡ଼ା ସମାନ, କିନ୍ତୁ ଏମାନେ ST ଫୋଲ୍ଡରେ ରହିଲେ ଏମାନେ ଜେନେରାଲ ହେଇଗଲେ। ଓକେ ଏଇଟା କଣ ପାଇଁ ହେଲା, ଏଇଟା ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ସେଇ ସମୟର। ଓକେ କଣ ପାଇଁ ନା ଏମାନେ ଯୋଉ ଆରିୟନାଇଜେସନ ହେଲା ଏଇ ପ୍ରୋସେସ ଭିତରକୁ ଆମର କାଷ୍ଟ ଗୁଡା ପଳେଇ ଆସିଲେ। ଓକେ ଏମାନେ କିନ୍ତୁ ଆସିପାରିଲେ ନାହିଁ, ଓକେ ଏମାନେ ଆସିପାରିଲେନି, ଯୋଉଥିପାଇଁ କି ଏମାନଙ୍କୁ ସେମାନେ ଯଦି କହିବା ଆଇଦର ସିଏ ବୈଶ୍ୟ ହଉ କିମ୍ବା ଶୂଦ୍ର, ବୈଶ୍ୟର ତେଣୁ ଶୂଦ୍ର କାଷ୍ଟ ଫୋଲ୍ଡ ଭିତରେ ରଖିଲେ। ଓକେ କିନ୍ତୁ ଯଦି କହିବେ ଯେହେତୁ ସିମିଲାର ହଉଥିଲା, ଆଉ ଗୋଟେ କଥା କହୁଛି ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆମର ଯୋଉ ଭିଲେଜ ଗୁଡ଼ାରେ, ଓକେ ଭିଲେଜ ଗୁଡ଼ାରେ ଯିଏ ଚିଫ୍ ଲିଡର ହଉଥିଲେ ସିଏ ହଉଥିଲେ ମହାନ୍ତ। ଓକେ ଆଉ ଯିଏ ସବୁ ପୁରୋହିତ ଶ୍ରେଣୀର ରହୁଥିଲେ ତାଙ୍କ ଟାଇଟେଲ ଗୁଡା ମାଝି ବୋଲି କୁହାଯାଉଥିଲା, ସାନ୍ତାଳ ମାନେ ପ୍ରାୟତଃ ମାଝି ଲେଖନ୍ତି। ଓକେ ଆମର ଲେଖାନ୍ତି ମହାନ୍ତ ବା ମାହାତ ଲେଖାନ୍ତି, ଗୋଟେ ଭିଲେଜରେ ସେମ୍ ଗୁଡା। ଓକେ ସେମ୍ କାଷ୍ଟର ସେମ୍ ପ୍ରଫେସନର ସେମ୍ ଜିନିଷରେ, କିନ୍ତୁ ସେମାନେ ଡିଫରେଣ୍ଟ ହେଇଗଲେ, ତ
तो एमाने कौन हो गले, एमाने क्षत्रिय हो गले, एमाने शूद्र हो गले, याको भीतरे किंतु इंटर मैरिज होउतला। ओके अच्छा सेति पई ए वर्ण संकर कांसेप्टटा आइले ब्राह्मण माने कौन कहले आपनकर जो एमाने तो क्षत्रिय हो गले ना, एमाने किंतु शूद्र हो कि अछंती किंतु एमनको भीतर इंटर मैरिज होतला जोटा ट्रेडिशन टा रहुतला, से माने कोन कहले दि जन को सेपरेट करिया पई, से माने कहले जदी ओलगा माने क्षत्रिय मु जने क्षत्रिय जने शूद्र को जदी मैरिज करू जे तांकर जो पिला उडा हेबे एमानको कहा जीवो वर्ण संकर कहा जीवो, एई कथाटा कहले। ओके वर्ण संकर माने इंटर मैरिज बिटवीन वेरियस वर्ण, जदि डिफरेंट वर्ण भितरे होउचे सेई जो पिला उडा हबे सेमान को वर्ण संकर बोली कह जाव, कोन पई सेमाने क्षत्रिय ना शूद्र किछि पता नै, जदि ब्राह्मण गोटे क्षत्रिय को बाहला ताहले कोन हबो, ई मान को सब वर्ण संकर कोहला। आ बहुत ट्रेडिशन रे भी अछि हमर ओडिसा रे भी सुना जाय जते बडे वर्ण गोटे टाइम आसीबो कोळि युग जते बडे शेष होई जीवो सेते बडे वर्ण संकर माने सब जन्म हबे बहुत भाव रे हबे आ तांको द्वारा पृथ्वी ध्वंस हबो, एई कथाटा कुहा होतला। एबे भी कुहा जाय जो बहुत जण मालिका कथा एग्जांपल नै के ताकु भी कुहते किंतु मालिका रे समिति किछि नाही। ओके मालिका नारे बहुत अपप्रचार हुए, बुझि पारले व्हाट इज वर्ण संकर। तापर नेक्स्ट आ गोटे टर्म कसिवा सोसाइटी रे भृत्य क्षत्रिय। ओके बा भृत्य क्षत्रिय आ गोटे टर्म हैला भृत्य क्षत्रिय बा भृत्य क्षत्रिय भी कोइ परे भृत्य क्षत्रिय पर्टिकुलरली। ओके अच्छा एई गुडा कोन सब एई गुडा हला सेमी क्षत्रिय, यार मीनिंग डा होची सेमी क्षत्रिय। ओके सेमी क्षत्रिय ए जो सेमी क्षत्रिय माने कोन, ए माने कंप्लीट क्षत्रिय नहोते, जो मान को अदर वर्ण रु क्षत्रिय फोल्ड भीतर को आना हला सेई मान को सेमी क्षत्रिय को हला। ओके से माने माने कंप्लीट क्षत्रिय नहोते, से माने सेमी क्षत्रिय बिकॉज़ दे कुड नॉट बी कंसीडर्ड टू बी प्योर क्षत्रिय ओरिजिन, कोन पाई ना से माने प्योर क्षत्रिय ओरिजिन नहोते, जो आर्य मानकर जो क्षत्रिय से माने सही ओरिजिन रो नहोते, जेमति जेमति आम मुस्लिम मान को भीतर। ओके मुस्लिम मान को भीतर आपण देखिबे पाकिस्तान रो मुस्लिम माने से मान को बहुत आमे बहुत ओरिजिनल भावते, आमे ओरिजिनल मुस्लिम कहते, से माने प्राय तो विशेष कि इंडियन और बांग्लादेश रो मुस्लिम मान को पसंद करतिले बा नीच दृष्टि रे देखते विशेष कि बांग्लादेश रो मुस्लिम मान को। ओके कोन पई ना ए माने कन्वर्टेड उडा पाकिस्तान रो मुस्लिम मान को कहबा कथा आमे कन्वर्टेड नो आमे ओरिजिनल आमे तुर्को अफगान माने समय जदि कहबा सामने तुर्की आ अरब ओरिजिन से माने ड्रेसेस करते से मान को से माने हीरो भावते, किंतु अमर जो इंडिया रे रहले विशेष कि ईस्ट इंडिया कथा कहू जी। ओके इंडिया और बांग्लादेश रो ए मुस्लिम मान को से माने मुस्लिम भाव रे गणती नाही, ताकर पॉलिटिक्स में जते बड़ दरकार सेते बड़ गणिबे नहले से मान को से माने मुस्लिम हिसाब रे नेबेले, एग्जैक्टली से सिचुएशन सेते बड़ भी हेतला। ओके जो कास्ट गुड़ा को क्षत्रिय भाव रे से माने कन्वर्टेड गले बा क्षत्रिय फोल्ड भीतर को आनिले से मान को से माने कोन कहले भृत्य क्षत्रिय बोली कहले, माने से माने सेमी क्षत्रिय ओरिजिनल क्षत्रिय नुहंती। ओके सही भड़िया बहुत गुड़ाए कास्ट जो मन को ब्राह्मणिकल फोल्ड भीतर आनिले जेमते ओडिसा फॉर एग्जांपल करण वैष्णव बहुत कास्ट अछंती जो माने पूजा पाठ इत्यादि सब करते से मान को भी प्योर ब्राह्मणी कहा जाए ना ही। ओके एबे सुधा ओडिसा रे तो से माने मान्यता प्राप्त नुहंती किंतु बंगाल रे बहुत कास्ट अछंती जो गुडा से मान को माने ब्राह्मणिकल ओरिजिन भीतर आछंती। ओके अच्छा तो ए जो कास्ट गुडा ए माने ब्राह्मणिकल फोल्ड भीतर को आसला ओ ए मान को भी प्योर कहा गला ना ही। ओके तो ये थिला भृत्य क्षत्रिय आउ गोटे टर्म, अच्छा आउ गोटे टर्म सोसाइटी रो से समय रो आउ गोटे हला अपधर्म। ओके अपधर्म ये गोटे आउ गोटे टर्म, अच्छा अच्छा अपधर्म माने कौन कंडक्ट टू बी फॉलोड ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ डिस्ट्रेस, लिख दी था तो मीनिंग द कंडक्ट टू बी फॉलोड ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ डिस्ट्रेस माने कौन अपधर्म माने कौन गोटे फॉर एग्जांपल आमर विशेष कि पर्टिकुलरली ओडिशा कथा कहते आम धर्मशास्त्र गुड़ा जो कथा लिखा है ब्राह्मण माने
शूद्र मानकर देइथिबा ग्लास रे पानी पीबे नाही ओके ए कथाटा अमर अछि प्रचलित आमे माने एमति तो आपन छोटो थिला एबे तो जणा पडुनी एबे प्राय सब मिक्स अप हे गेलनी समस्त किंतु रियलाइज बहुत टाइम रे करिथिबे छोटो बेले जो माने अदर कास्ट रु भी अछन कोन से माने देखिथिबे जे माने आपन देखिबे हॉस्पिटल जाइथिबे किंबा थाना जाइछथि किंबा हॉस्पिटल जाइथिबे आसिले पूरा गाधेइबे ओके हाँ से आसिक तो कोरोना टाइम रे समस्त गाधोछथि किंतु या पूर्व सेमती नथिला ओके आसिले गाधेइबे कौन पाई ना से डॉक्टर डा को जातिर हेथिब पता नहीं ओके सी छुई देथिब ना आपन को डॉक्टर छुई नर्स छुई किए इंजेक्शन मारिजी सी को जातिर हेथिब जणा नहीं सेथिमे गाधेइबा ठीक अछि ये गोटे गला आपन गोटे उच्च जातिर अछथि ओके आपन गोटे नीच जातिर लोक घर को गले ताकू किछि मागिबा पई आसी आपन को धरे देले आपन धरिबे ना आपन कोन करिबे ताकू रखा करिबे तापरे तारटू सी किछि दूर को गला बळ उठि गेलबे ए जिंस गुडा हला कंडक्ट ओके कंडक्ट थिला धर्म कोन आपन निजस्व धर्म जोटा ताकू पालन करिबे दैट इज धर्म ओके ब्राह्मण माने हला तांकर काम करिबे अलगा जातिर जेमति मु कहली आपन को से माने पानी सुधा पीबे नै आपन को सोस लागु छि ओके आपन को पानी जदि किए मन कर शूद्र लोकटे आसी के दे देला आपन पीबे नै ओके ना तो शूद्र तो जाति को तल जाति मु पानी पीबिने ई कथाटा होउतला अपधर्म काहा को कहा गला किंतु सेते बेले को नॉर्मली को सैया हुए सोस लागला आपन किए देले भी पीबे तो अपधर्म कांसेप्टटा कोन पे आसला जे आपन तो धर्म नॉर्मली पीबे नै किंतु ड्यूरिंग डिस्ट्रेस आपन को जेते बेले निहाती आवश्यकता अछि आपन को पानी न पीले जीवन चली जाउ छै कोन करिवे सेई समय रे आपन पानी पी परिवे ओके सेटा अलाउड सेटा ओके सेई प्रोसेस टा होची अलाउड आपन नॉर्मल टाइम रे ताटु पानी पी परिवे नै ता सहित चली परिवे नै ताको छुई परिवे नै किंतु जदी डिस्ट्रेस समय रे आपन को निहाती अर्जेंट नहले जीवन चल जाउ छी ओके सेई समय रे आपन ताटू नेई परिवे पानी नेई परिवे दैट इज अपधर्म अपधर्म माने को अलाउड ओके सेई कंडक्ट टा अलाउड ड्यूरिंग डिस्ट्रेस एई कथाटा थिला ओके आउ एई कथाटा बहुत धर्मशास्त्र रे भी लेखा हे छै आपन ओडिया महाभारत रो वर्ण पर्व पढंतु एई कथा गुडा बहुत जानि परबे सेतरे बहुत भाव रे लेखा हे छै ओडिया महाभारत सरला दास कर वर्ण पर्व रे पूरा कंप्लीट बहुत इंस्टेंस सब लेखा हे छै एई कथा गुडा ओके ओके अच्छा ये तो गला यदि कहबा सोसाइटी रो डिफरेंट किसी फोल्डर फोल्ड तापरे आउ गोटे सेमती टर्म टे देखिबा सोसाइटी रो आउ गोटे आसला अंत्यज आउ गोटे टर्म हला अंत्यज ओके अच्छा अपधर्म माने कोन एटा तो अलाउड ता छोडा आउ गोटे भी कोन हिजी माने विशेष कि यार आउ टिके मीनिंग टक मु सिंपलीफाई कर दउची माने कोन माने जेमती मु एबे कहुतली से ब्राह्मण माने हळ करबा कथा ओके ड्यूरिंग डिस्ट्रेस दैट इज अलाउड अपो माने कोन अपर धर्म बा अलगा लोकर धर्म तार मीनिंग ता हला सेया ओके माने ब्राह्मण भी ड्यूरिंग डिस्ट्रेस सी चंडाळ काम भी माने करि पारिबो कोनसी प्रॉब्लम नाही ओके किंबा क्षेत्रीय भी से कामटा करि पारिबो जेमती फॉर एग्जांपल आमे राजा हरिश्चंद्र को कथा देखोती एई समय रो कहानी तो ओके राजा हरिश्चंद्र सी स्मशान रे जो होइछंती चंडाळ कर्म करछंती दैट इज अलाउड ओके आपण इम्प्योर हेबे नाही कोण पाई ना यू डिड दैट ड्यूरिंग द डिस्ट्रेस आपण डिस्ट्रेस समय रे करछंती बा जीवन बचेया पई करछंती सेई समय रे आवश्यकता थिला दैट इज अपधर्म अच्छा आ गोटे हला अंत्यज अंत्यज मीन्स हला अनटचेबल्स ओके अनटचेबल्स अंत्यज कोडा जो कास्ट गुडा ए फोर फोल्ड वर्ण भितरे आसिले नाही ओके सेमान को कोन को हला अंत्यज और सेमाने अनटचेबल्स ओके सेमान को आमे छुइबा कथा रो एबे रिसेंट आपन को गोटे एग्जांपल दउछे एबे गोटे माने मानव धर्म बोली कि गोटे थिला किए ना सुनि चंदी ओके मानव धर्म कोंतु किबा अमर ओडिसार महिमा धर्म कोंतु महिमा धर्म नहीं मानव धर्म टा सेटा डिफरेंट महिमा धर्म उठे इमान कर को ओके यांकर सेपरेट कंडक्ट सब अछि माने तांकर चाली चलन ए माने कास्ट सिस्टम को विश्वास करंती नहीं ओके जो कास्ट रो भी लोक हे परबो
ओके ये माने को कास्टर लोक घरे खाइबे को कास्टर लोक सहित मैरिज भी करिवे एवरीथिंग करिवे किंतु तांकर मानव फॉल्ट भितरे जिए नाहंती किबा मोहिमा मोहिमा धर्मटा एते रिजिड नो मानव धर्म फॉल्ट भितरे जदि आपण नाहंती आपण को घरे से माने खाइबे ओके आपण जदि तांकू डाकी चंदि आपण को पार्टी फाटी किछि अछि आपण को घर पाकर से मानव धर्म कि अछि आपण जदि डाकिले से माने खाइबे ओके एक्जेक्टली सेमती अंत्योज सिस्टम टा सेमती फोरफोल्ड वर्ण भितरे तो सब गुडा को असिमिलेट कर देले डिफरेंट जाति को जो माने बोड़ी गले ओके जो माने रही गले से मान को कोन कहिले माने अंत्योज ए माने अनटचेबल से मान को हमें छुईबा नहीं सॉरीला कोन पई ना से माने हमर फोल्ड भितरे आसु ना थी ओके कोन पई ना ए माने सब प्रकार काम कर छथि रे आपण देखिबे एसटी मान को भितरे भितरे विशेष के आदिवासी मान को भितरे बहुत गुडा जाति अछथि जेमती आपण को मुंडा कुंतु ओके मरीगला पर भी ब्राह्मण डाकिबे नै पूजा करिबे नै बारिक भी डाकिबे नै ओके आमर गुडारे कोन हो बारिक डाकिबे ब्राह्मण डाकिबे वस्त्र डाकिबे सब प्रकार के पूजा करिबे एमाने तांकर डाकिबे नै सेमाने निजे तांकर लंडा हे जिवे तांकर भितर जणे थिबो लंडा हे जिवो तांकर निजर अलगा प्रोसीडियर अछि ओके माने जदि कहबा ए कास्ट मान को भितर भी तांकर निजस्व ब्राह्मण अछन्ति निजस्व फोल्ड भितर किंतु एमाने आर्यन फोल्ड भितर आसु नाहन्ति ना ब्राह्मण मानकु तो दौ नाहन्ति ओके ए माने दो ना दी जदी आपण क्षत्रिय वैश्य शूद्र होइता तो आपण ब्राह्मण मानकु देबे किंतु आपण नाहंती माने दो ना दी आपण आपण को निजस्व अलगा मेथोडोलॉजी अछि ओके ता सेट में से माने कोन कोले ए मानकु अनटचेबल ए माने आमो फोल्ड भीतर को आसु ना दी ए मानकु छुईबा नै ए माने कोन अंत्यज होइ गेले आ एही समय रे ही अनटचेबिलिटी इंडिया रे आसला या पूर्वरु नथिला किंतु सर सर जो किंतु ट्राइबल मन को तो अभी अनटचेबल रे माने सो कॉल्ड जो अनटचेबल अछि सेटा रे तो निया जाय नि बोले ट्राइबल केवल एससी कैटेगरी के नै नै मु आपन को कहिले जस्ट ओके ट्राइबल माने ट्राइबल माने अनटचेबल नथले ट्राइबल मन को सहित मैरिज भी होतला किंतु सब ट्राइब मन को सहित नो विशेष की पार्टिकुलरली सबर मन को सहित मैरिज अलायंस होतला ओके पार्टिकुलरली आपन जतकी भी हमर जदि पुराण आपन पढिबे जो गुड़ा रे भी इंटर कास्ट मैरिज अछि बा इंटर मैरिज अछि बा एसटी मान को सहित मैरिज सेटा सबर कास्ट मान को सता ही कथा ही लिखा अछि अदर्स मान को कथा लिखा है ने आ जदि आपन सबर कास्ट मान को स्टडी करिवे ओके सबर हेले आ गोटे कास्ट हेला रो तुम को छि भुइया कास्ट गोटे भुइया गुड़ा तो बदे जनरल बदे ओके जहां भी हो ए कास्ट गुड़ा यहाँ को सहित चलतला आ यार मेन रीजन को पे जान छथि ए जातिर लोक गुड़ा बहुत सुंदर ओके जदि बा एबे डिप्रेस्ड है कि ताको खाइबा बाय जेनेटिक ना ए माने होचोंदी जदि कहिबे ए माने व्हाइट ओके व्हाइट याको हाइट बे अच्छा खासा अछि ताको माने शारीरिक गठन गुडा बहुत भलो मे बी हुए तो सेति पे ताको सहित से गुडा सब चालितला ओके व्हाटएवर मे बी हो किंतु हमर शूद्र मन को अनटचेबल को होतला किंतु ट्राइबल मन को अनटचेबल को होतला ट्राइबल माने डिफरेंट फोल्ड भीतर ही आसत नहीं मोर कहिबा कथा होला अंत्यज कोन पई से माने हले ओके मु आपको जस्ट एग्जांपल देकी कहली जे ए प्रकार अनटचेबिलिटी आसला जे आमो कथा से माने सुनना दे हमें छुईबा नहीं सोरला बस काम सोरला जदी आमो कथा सुनिबे छुईबा ताको घरे खाइबा सब किछि करबा नहला मन नहीं से माने अंत्यज होइ गेले ओके अनटचेबल होइ गेले ए कथाटा से गोटे आसला आ विशेष के अंत्यज मान को भितरे जो माने सब आसला ओके जो माने चंडाळो हेले ओके चर्मकार हेले बा कोन कहंती सेडा को चामार ना कोन कहंती जहां भी चर्मकार बा चंडाळ ए मान सब ए अंत्यज ग्रुप रथिले जो मान को छुआ छुई किछि हो नथिला ए मान को दिस आर कंसीडर्ड इंप्योर एंड आउटकास्ट ओके ब्राह्मणिकल सोसाइटी रे एमन को इंप्योर आउ आउटकास्ट बोली को होतला दि जन को एग्जांपल हमर बही रे देछि सीधा हला गोटे चंडाळ आउ उठेला चर्मकार चंडाळ जे स्मशान रे जो माने काम करंती ओके किंबा आपन को रास्ता घाट जे सफा करंती ए माने आउ आउ जने हेले चर्मकार जो माने चमड़ा काम करंती सब ई मान को हेले ई गुडा को सब आउटकास्ट कह जाउतला आउ ए माने लोकल सेटलमेंट रु बाहर रहउतले ओके अच्छा पोजीशन ऑफ वुमेन आउ गुडा जिंस एग्जामिन करबा पोजीशन ऑफ वुमेन ए समय रे जदि कहबा पोजीशन ऑफ वुमेन ता हमर एमिति थिला position of woman is inversely proportional to status of caste or barna okay position of woman da inversely proportional with status of caste or barna jo caste da jete upar jo barna da jete upar tankar woman mankar position da sete lower thila okay inversely proportional thila
क्लियरली स्टेटले मेंशन करा है जी द पोजीशन ऑफ वुमेन ऑफ हायर वर्ण जो आज लो किंतु लोअर वर्ण गुडा रे किंबा लोअर कास्ट रे पोजीशन मानकर सॉरी पोजीशन ऑफ वुमेन हाई थिला ओके कोन पाई ना माने एकाबेले काम करतले एकाटी रहूतले समस्तक समस्तक प्रति रेस्पेक्ट थिला ओके जो जिंसटा एबे भी अपन ट्राइबल सोसाइटी रे देखि परबे किंबा लोअर सेक्शन ऑफ सोसाइटी रे देखि परबे ओके किंतु अपर वर्णर जो गुडा ए माने एई समय रे विशेष की कुहा हला जे माने झियो रो गोटे 13 वर्ष हेबा पूर्वरु मैरिज कर देवा ओके छोटो बड़ो मैरिज करबा एई गुडा सब नॉर्म गुडा प्राय तो एई समय रे गोटे इनिशियल डेवलपमेंट रे थिला जदि कहबा आउ गोटे हायर वर्ण गुडा रे इया एक्सपेक्ट करा होतला जे जणे स्त्री सिए माने को जणे आइडियल वाइफ हबो सती स्त्री कथा बहुत सती स्त्री कथा आमे देखिबा को पांती कहानी सब सती अनुसया ठु आरंभ करकि सती नर्मदा कथा कुवंतु जे स्वामी सेवा ही सब किछि एवरीथिंग स्वामी सासु ससुर सेवा करबा ई कथा कांसेप्ट भी एई समय रे आसला ओके सेमान को एजुकेशन रु प्राय तो दूरै दिया हला केवल तांकर गोटे ड्यूटी हला आइडियल वाइफ आ आइडियल मदर हेबे या पूर्वरु किंतु नथिला ओके या पूर्वरु नथिला विशेष की गुप्त पीरियड रे एगुडा सब डेवलपमेंट गुडा हला ओके ओके तो ये थिला जदि कहिबा मोटा मोटी भाव रे जो सोसाइटी रो स्टेटस हां आ सबुट मोस्ट इंपोर्टेंट टेक्स्ट जोटा ए समय रो सोसाइटी जानिया पई एटा हला वात्स्यायनकर काम सूत्र ओके वात्स्यायन कर जो काम सूत्र बहिटा सेथिरे प्राय सोसाइटी रो डिफरेंट डिवीजन सेक्शन पोजीशन ए कथा उडा सब लेखा आइ छे ओके सोर्स बाबरे आपन अतकि नै परबे तो दिस इज ऑल अबाउट सोसाइटी ड्यूरिंग गुप्त पीरियड आ जदि कार किछ कहिबार अछि पचारिबार अछि ताले पचारंतु जो क्वेश्चन ता देले लेखिबा पई ट्राई करबे किछ कहिबार अछि ताले पचारि परंतु सर जो स्टेटस ऑफ वुमेन थिला जो हमरो लेटर वैदिक पीरियड रे भी तंकर डिक्लाइन हे थिला स्टेटस ता जोटा कि कंप्लीटली डेटोरिएशन हे नथिला ओके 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 डेटोरिएशन हे नथिला डिक्लाइन हे थिला किछ परिमाण रो कमी जेतला किंतु गुप्त पीरियड रो जो सब हेला ना से गुडा जदि कहिबा से समय रे नथिला आबे मोइरन पीरियड रे भी से गुडा सब देखि पानथिले मोइरन पीरियड रे भी एजुकेशन कहुथिले शिक्षा लाभ करुथिले बहुत प्रकार थिला ओके किंतु ए समय विशेष के गुप्त पीरियड रे इडा सब बहुत प्रकार हला आपण देखिबे या पूर्वरु आपण स्टोरी गुडा को फॉलो करंतु ओके मोइरन पीरियड रो स्टोरी आपण फॉलो करंतु सेई समय रे एगुडा सब पाइबेनि किंतु गुप्त पीरियड रो आमे जो देवी चंद्र गुप्तम देवी चंद्र गुप्तम कोंतु किबा अदर्स भी एथरे जदि देखिबा आमे बहुत गुडा स्टोरी जेमते रामगुप्तकर स्टोरी मु कहले से जे सब जे सको किंग थिले सी आसी की कहले जे त स्त्री को दे देले मु ए टाइप रो माने जेमते स्त्री को गोटे माने गोटे कोन कहबा जे जेमते गोटे ट्रेडिंग रो गोटे वस्तु जेमते द्रव्य हां द्रव्य भाव रे भाबा ए कथाटा ए समय रे ही हेतला या पूर्वरु आमे सेमते कोनसी प्रकार स्टोरी आमे देखबा को पातिले आमे जदि मोइरान पीरियड किमा ता पूर्वरु जदि देखबा तो आमे जो पढीतिले आम्रपलिंगर कथा कोंतु किंबा बुद्धदेव कर कोंतु किंबा स्त्री कथा कोंतु किंबा अदर्स भी ओके ए माने बहुत पावरफुल थिले एजुकेशन पाइतिले आमर जदि कहबा संघ को भी जाउथिले बहुत प्रकार होतला किंतु ए समय रे प्राय तो गोटे प्रकार डिक्लाइन स्टेज रे चले आसला ए समय रे पुराण गुडा को अपन स्टडी करले गुडा सब जानि पारबे ओके माने जेमति कि माने लेखा हिचे विशेष कि मु कहूछि महाभारत कथा जदि कहबे महाभारत रे वर्ण पर्व रे बहुत गुडे कॉन्टेक्स्ट अछि सेतिर इया कथा लेखा हिचे जे गोटे झियो रो ओके माने गोटे झियो रो जो पीरियड सेटा तांको बापांको घरे सेटा होबा कथा नु सेटा को पाप बोली धरा जाउतला ओके ता माने जदि प्यूबर्टी हेबा पूर्वरु ही तांको से स्टेज को पहुंचिबा पूर्वरु तांकर मैरिज हेजबा जरूरी नहले बापांको नहले बापा जदि डेथ कर जाय छथि बड़ भाई को जदि बड़ भाई डेथ कर नहांते ताहले मामू को एमान को सब पाप लागबो ए कथा उडा सब मेंशन अछि ए समय रो टेक्स्ट उडा रे आउ लैटर स्टेज रो या पर स्टेज टेक्स्ट उडा रे ओरिजिनल रे से गुडा नाही ओके ए समय रे ए जिंस गुडा सब एडिशन हेतला तो माने गोटे प्रकार जदि कहबा बहुत प्रकार डेटोरिएशन कर जायतला पोजीशन माने ओमेन मन कर पोजीशन ओके ओके अच्छा तो ठीक अछि क्लास को एड रखिबा प्रैक्टिस करबे क्वेश्चन जोटा दिया हला और सोसाइटी ऑफ गुप्त सोसाइटी को भी लिखिबा पई ट्राई करबे निजे ओके ठीक अछि ओके okay.